प्लेनरी सेशन का आगाज़ जो है वो कीनोट एड्रेस से होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे साथ इस वक्त प्रोफेसर सुरेश बाबू साहब मौजूद हैं। बिला ताखिर मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि अपने कीनोट एड्रेस से हमें नवाजें। सर, आई थिंक यू आर सीइंग द ऑन द स्क्रीन द स्कूल लीडरशिप is a buzzword today in the education circles. Vanja madam is here because she knows very very well about the school leadership. In fact, she wrote modules for hers. I am working as a consultant in the CRT for the school leadership academy, okay, based on the NCSL. You know, the national level, there is exclusively school leadership program is going on, that's called the National Center for School Leadership, working under NEPA. So in different states they have set up the school leadership academies. About 29 states have the academies, and one of them is in Telangana, okay. So it's exclusively looking after the school leadership academy, addressing the needs of the school heads, okay. So this school leadership, yeah. What do you mean by the leadership? What do you understand by the leadership? क्या समझ रहे हैं आप leadership बोलो तो? What do you expect? Leader बोलो तो कौन याद आता आपको? Administration skill. Generally, political class में leader आता है ना आपको याद? अरे leader बोलो तो. So, your leadership is identified with very political class. But you'll find the leadership in different walks of life. Okay. You'll find that leadership in different walks of life. Okay. You know the space program mein, who is the leader for us? Space program mein. You are identifying the individual. I'm talking about. My why you bolram? Leadership is different. Leader is different. So, ISRO, yeah. ISRO is the leader for the space program across the world, like. But you know, why you are saying the leader of the space program? Why sir, you identify kar rahe apan is ISRO is one of the leading organization, a leader for. Kuch khubi honga na isme. I am talking about ISRO. Why you are calling as the leader for the space program, ISRO? Okay, har ek organization ka standard to hota hai, but you know, well known for what? ISRO is well known for what? Successful launch of the program, satellites, and cost effective. Okay, bahut cheap mein kar rahe hai. Okay. We are launching the satellites of different countries, even for USA. Okay, so that capability we have. So with a ingenious technology, known for the ingenious technology, jada dependence with our imported name hota hai, apna khud apan. So that is the specialty of the ISRO. Ab mobile phone mein who is the leader? Apple. Why? Standards, innovative, some innovations, security features, right? Okay, fine, good. Innovations and security features, safety, right? Quality, okay. Who is the automobile leader for our country? Maruti. Why? Why the brand name Maruti is well established? Cost effective, affordable, low cost, with quality. Ho sakta na? Yeah. So these are the organizations. Software mein kaun lead hota hai? Leader. You know, so you can identify it with the different professions, with the different sectors. Okay,
So leadership, although I'm talking about the leadership organization, not an individual. Okay? So the school leadership identifies with the school organization, your school organization, not I'm talking about the individual HM. Always revolving around HM, that's an unfortunate thing. After your exit, the school goes down. That's in a history of our school leadership. With a great enthusiasm, with a greater effort, the HMs taking the initiative, or the individual teachers are taking the initiative, but after their retirement, after their exit from one place to other place because of transfers, kuch development pura niche aa jata. Why it is happening? Think about that. Why it is happening? My 10 saal usko kurbani karke, I have put a lot of efforts, or wo school built up kara. So I have increased the strength from 100 to 400 or 500 even for primary. In spite of all these efforts, community ko leke, usko building infrastructure kare, improvement in attendance, improvement in enrollment, so many things are happening. A single teacher or two teacher in primary school also, these things are happening. Mar unke baad, unhe jaane ke baad, kya ho raha hai? Have you seen back? Aap peeche mudke dekhe kya? See the things, why it is happening? Because personal centric ho raha hai. You are not taking, the HMs are not taking, the head of the institutions are not taking the people along with you. Teachers aapke saath nahi reh rahe. Community saath nahi reh rahe. Particularly first rank is the teachers only. Okay, wo jo aap culture built up kare, healthy traditions jo bhi built up kare, ek discipline kuch built up kare, a culture kuch built up kare, after your exit is going down. Waisa nahi hona chahiye na. Waisa same things happen in the administration also. Okay. So it's revolving around. So you have to build up the culture of working. Wo dekhiye aap, wo kaisa bana sakte. Think about that one. So in that perspective, we are talking about the school leadership. Yes, next. So leadership should not be an aspiration. It should be a competence, based on the competence, aapka competence hona chahiye. School head should be a competent leader should be. Okay, next. So, already told, thoda bahut kuch aaya hai, leadership bola to. Known for quality, known for innovations, okay? Aur kuch? Security, safety, marketing, okay? Cost effective, बहुत सारे हैं अपना what is leadership बोलो तो और एक मैं जब भी अभी कुछ examples बता या बातों में आ गया primary school growing from 60 members or 30 about to close it's going somewhere 100 200 strength okay ऐसा high schools भी है अपना पास okay so इसमें क्या हो रहा है किनका initiative हो रहा है इतना स्ट्रेंथ कैसा आ गया स्ट्रेंथ कैसा बढ़ गया Perhaps that could be the efforts of the school head or the a team of teachers effort initiation okay so leadership bolo to ye thoda jo bhi ab yeah think about these things yes next yeah change So there are so many definitions out there. Ability to get all the members. That represents the team. Don't work individually. Ye problem India mein jyada hai apne paas. We are basically individualistic. Team bola to Japan yaad aata apan ka. Working. Because apna culture mein thoda problem hai. Individually recognition jyada chahte hai apan. We won't work as a team. That's a major, any management program, yahi baat bolte rehte log. So the same is reflected in our schools also. Batai na? So that's what the problem, achha develop kare schools, magar baad mein kya ho raha hai? Because that healthy traditions are not continued. There will be a change or lopsided or something happens. Okay. So ability to get all the members towards an organization goal or institutional goal. अपना स्कूल को एक गोल रहना चाहिए ना ये ऑर्गेनाइजेशन गोल आपका स्कूल बोला था एक ऑर्गेनाइजेशन यूर्स इज एन ऑर्गेनाइजेशन कौन सा ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है क्या
कौन सा ऑर्गेनाइजेशन नाम नहीं है? साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन बोलेंगे क्या? ए मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है क्या आपका? कुछ ना कुछ टैग बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है क्या? लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, अवर स्कूल्स ऑफ द लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन. यू आइडेंटिफाई विथ योर ऑर्गेनाइजेशन, अपना लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, नॉट ए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, नॉट ए साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन. ओके, सॉफ्टवेयर ऑर्गेनाइजेशन है होता है. ओके, सो लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, सो यू हैव, यू शुड, एवरी स्कूल शुड हैव सर्टेन गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स. कुछ ना कुछ रहना, विजन रहना चाहिए. ओके, सो थिंक अबाउट दैट वन. सो ऑल पीपल, योर टीम मेंबर शुड अफिलिएट विथ ऑर्गेनाइजेशन. गोल, गोल रख सकते हैं ना, मेरा स्कूल विजन, विजन यू कैन विजन इन योर स्कूल. एक 10 ईयर्स के बाद हमारा स्कूल ऐसा रहना, ड्रीम अबाउट योर स्कूल. हो सकता है ना, ड्रीम तो कर सकते हैं ना? नहीं, नामुमकिन है. ओनली डीओ हैज टू टेल. डीओ आपका स्कूल कैसा बनाना, डीओ बोलना चाहते नहीं ना? आप स्कूल में काम कर रहे हैं, यू आर द हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन, पीपल आर देयर, सो यू कैन थिंक अबाउट योर स्कूल, वॉट शुड बी योर गोल. ओके, सो लीडरशिप इज एन इन्फ्लुएंसिंग प्रोसेस. लीडरशिप बोलो खाली दूसरों का सुनने का नहीं होता. यू हैव टू इन्फ्लुएंस द पीपल विथ यूअर आर्ग्यूमेंट और विथ यूअर वर्क कैन मीन्स. ओके, एज ए एग्जाम्पलर लाइफ इन्फ्लुएंस करना चाहिए. खाली बात हम बोलो तो कोई सुनने तो सुनता नहीं. ओके, सो यू हैव टू इन्फ्लुएंस द पीपल इन डिफरेंट फॉर्म्स. आपके वर्क से होते हैं, आपका या आपका एग्जाम्पलरी लाइफ से होता है शायद. ओके, ऑब्वियस समटाइम्स विथ अथॉरिटी ऑल्सो यू कैन इन्फ्लुएंस. अपना पास यही चलता है दंडा, अथॉरिटी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते, बट अदर वॉक्स ऑफ लाइफ, अदर थिंग्स यू इग्नोर. है मैं बोल रहा हूँ, मैं अथॉरिटी, मैं तो सर्कुलर एक प्रोसीडिंग, उससे ज़्यादा चलता है. ओके, दैट इज ओके, फाइन, बट देर अदर वेज ऑफ इन्फ्लुएंसिंग द पीपल, कन्विंसिंग द पीपल. ओके, थिंक अबाउट दैट. यूअर स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस शुड बी देर विथ योर स्टाफ, विथ योर कम्युनिटी एंड ऑल्सो द स्टूडेंट्स. आजकल हेडमास्टर बोलते हैं डिस्कनेक्ट हो रहा है स्टूडेंट्स से, दैट इज वन मोर इश्यू इज कमिंग. अपने पास नहीं, कई कॉरपोरेट वर्ल्ड में होता है, क्योंकि बिकॉज देयर विल बी हायरार्की. एक प्रिंसिपल, उनके नीचे कई टीचर्स रहते हैं, कई फ्लोर मैनेजर्स, वो मैनेजर, ये मैनेजर रहते हैं. देयर वोंट बी अ डिस्कनेक्ट. अपना क्या, अपना पास बस को डायरेक्ट भी क्यों, बट थिंग्स आर हैपनिंग लाइक दैट. ओके, सो लीडरशिप एंड लर्निंग, लर्निंग शुड बी ए कंटिन्यूस, दैट इंडिस्पेंसेबल. नेक्स्ट, नेक्स्ट, या हु बिकम्स ए लीडर. ऑफकोर्स ये आप जानते हैं कौन बन सकता है. ओके, नेक्स्ट. यस, इन वर्ड्स ऑफ गांधी यू कैन टेक होप. होप इज अ क्रिटिकल वर्ड. ओके, ए साइन ऑफ गुड लीडर इज नॉट हाउ मेनी फॉलोअर्स यू हैव, but how many leaders you have. You create the, generate the leaders. Successive leadership hona chahiye. Nahi, main mera jaane ka baad band, sab zero hona. Nahi chahte hai, magar aisa ho raha. Aap nahi chahte hai, koi bhi nahi chahte. But it is happening. After my exit. Okay. So, you have to develop the next generation of leaders. This is a very important. अपना स्कूल लीडर्स में, अपना स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन में, आप जाने का बाद द हेल्थी ट्रेडिशंस, समबडी इज कमिंग, यू शुड फॉलो दैट वन. वो कंपल्शन होना चाहिए, वैसा माहौल बिल्ट अप करना चाहिए. माहौल, यू हैव टू इम्बाइब दैट कल्चर. उन्होंने नेक्स्ट आने वाला नेक उसको हटा नहीं सकता, वैसा करना चाहिए. ओके, यस, द अनदर लास्ट वन, वेरी इंपॉर्टेंट, एम्पावर अदर्स. जो हेडमास्टर बोलता है वही करना है, जो हेडमास्टर के बाद ही सुना ऐसा कुछ नहीं. एम्पावर अदर्स ऑल्सो, आ कैपेसिटीज यू हैव टू बिल्ड, दैट इज कॉल्ड द डिस्ट्रीब्यूटिव लीडरशिप बोलते हैं. एक खाली एचएमई सब कुछ नहीं कर सकता, यू नीड अ सेट ऑफ पीपल, यू नीड अ टीम. सो डिस्ट्रीब्यूटिव लीडरशिप होना चाहिए. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अथॉरिटी, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, डिसीजन मेकिंग, पावर चलाने का नहीं, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में आपका टीचर्स रहना चाहिए,
Even SMCs should be there. Why say empower karna you have to. You are talking about the SMC. SMC meeting bulaya tha, aa rahe. Magar unka decision making process mein aap kahan un logon ko le rahe. Utna confidence build up kar rahe hain un logon ko. Think about that one. Ek 15 saal hai, 20 saal ho gaya SMCs. Why they are not becoming active? Sometimes aggressive also. Responsibility se nahi ho raha. Okay? So you have to build a responsive leadership among the community also, your SMCs. Now parent-teachers meetings, very effective mechanism has evolved. Parent PTMs, successfully ho raha na apna? Yes. Yeah. Next. Yeah. Yes. Next minute. So these are the experiences across the globe that's about the school leadership. Yeh apna late aa gaya school leadership mein. Schools mein leadership ke baad bahut late entry hai. You are seeing the leadership political first hijacked by political. Okay, next business organization. Mar, we are the last one to take this concept. Okay, so it's Ofsted is in UK. उनका और वो ऑफस्टेट इज एन ऑर्गेनाइजेशन विच परफॉर्मेंस असेसमेंट करते हैं स्कूल्स का. दैट इज सो द ओवरऑल देयर एक्सपीरियंस इज दैट द ओवरऑल परफॉर्मेंस ऑफ स्कूल ऑलमोस्ट नेवर एक्सीड्स द क्वालिटी ऑफ इट्स लीडरशिप एंड मैनेजमेंट. एंड मैकिन्सी, मोर देन स्कूल इनपुट्स और कॉन्टेक्स्ट, लर्निंग डिपेंड्स. लर्निंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट आउटपुट. Learning of the children is a very important input. Aapka performance assess karne ka. Their leadership, test of the leadership is the performance of the children. Aajkal leader bola to, you are getting some apna school headmasters. They are obsessed with getting a infrastructure by taking the donations here and there. Wo infrastructure setup, wo pura kar rahe. They are putting a lot of efforts in spite of the no support from the government side. लैब बना रहे, कोई एनजीओ हो, कोई कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से कोलाबरेट करके कर रहे, मगर व्हाट इज द आउटपुट ऑफ दैट वन? लर्निंग में कहाँ है? वेर इज द एकेडमिक डेवलपमेंट? इंफ्रास्ट्रक्चर करे, एक हॉल डाले, एक 10 कंप्यूटर दे दिए, हो गया. दैट यू आर डूइंग, बहुत सारे कर रहे, बट लर्निंग, व्हाट इज द परफॉर्मेंस ऑफ द चिल्ड्रन? हाउ दिस एनवायरमेंट इज इन्फ्लुएंसिंग द चिल्ड्रन लर्निंग? Digital classes, okay, fine. How the digital classes impacting the children learning? Aapka teachers professional development kahan hai unka? Vaisi padha rahe? Without digital also wahi halat hai? Padhane ka tarika wahi hai? Digital aane ke baad wahi halat? Padhane ka style wahi hai kya? Change hai kya? Preparation of the teacher kuch alag hai kya? Yeh dekhna chahiye. So, these are the things we have to look out. Next. So good leadership leads to good teaching and good standards, and of course naturally poor leadership, poor teaching hota hai. So the quality of leadership is our fundamental to school, and it of course bringing a change or transformation of the school, not incremental changes. It's a transformational change dikhna chahiye. After staying of your tenure for 5 years or 10 years, there should be change in your school. Okay, yes, who will be the successful leaders? Yes, next. I think you can attribute many characteristics. Vision rehna chahiye aapka, 10 saal ke baad hamara school kaisa rahega. Okay, khali vision aapke paas rahe to nahi chalega. Aapka vision you have to share with the people. Ne aapka vision impose karenge nahi, sharing of vision should be there. You have to talk with the your colleagues first. अब मेरा vision है, आपका राय क्या है, आप कुछ suggest करते हैं क्या? ये collaboration होना चाहिए. That's called the shared vision. A shared vision should be there for the school. ये क्या है अपने पास? Vision and mission of the school. मैं हर जगह बोलता हूँ, put a vision and mission of the school. कहीं parents आते हैं, कहीं आपके HM room में, put a vision and mission of the school. पहले एक जमाना में होता था, कभी ऐसे से 2004 और 5 समवेयर ऐसा एक माहौल चला. एवरी स्कूल शुड हैव द विजन, एंड तो विजन एंड मिशन बोलकर कुछ चार्ट रखते थे. वो अब तो गया भी है. आई डोंट नो द गुड ट्रेडिशन, व्हाई डोंट वी. सो एक डीओ का सर्कुलर आना क्या उसके ऊपर? अरे आप
बंद कर दिया, फिर शुरू करो. गुड प्रैक्टिसेस यू हैव टू कंटिन्यू. ऐसा कुछ बोलने का जरूरी नहीं, एवरीथिंग शुड कम फ्रॉम द डीओ. वो ओवर डिपेंडेंस हो रहा है. यू कैन टेक द इंडिपेंडेंट डिसीजंस एट यूर लेवल. ये कोई डीओ बोलने की जरूरत नहीं. ओके, सो यू शुड हैव द विजन दैट शुड बी शेयर्ड विजन. इट शुड बी अप्रूव्ड बाय योर कोलिग्स एंड इवन विद द कम्युनिटी मेंबर्स एंड इवन शेयर्ड विद द स्टूडेंट्स ऑल्सो. है क्या स्टूडेंट्स क्या, और उनका भी कुछ विजन होता है? कभी बात करते हैं क्या अपना स्कूल ऑब्जेक्टिव, स्कूल मोटो, स्कूल गोल? बहुत कम करते हैं अपन. यू डोंट टेक, दे आर द स्टेक होल्डर्स. मगर है क्या बच्चे, उनका एस्पिरेशंस रहते हैं, उनका भी ड्रीम रहता. सो बी डेमोक्रेटिक इन यूर स्टाइल ऑफ फंक्शन. डेमोक्रेसी बोलो तो एकदम डेमोक्रेसी होता भी मुश्किल होता है, ग्रेजुअली होना चाहिए. ओके, राइट. क्योंकि अपना माहौल कुछ ब्यूरोक्रेटिक सेटअप में रहता है, अपना माहौल ब्यूरोक्रेटिक सेटअप पे. एकदम डेमोक्रेटिक बोल तो कोई सुनता भी नहीं, दैट इज अन अनदर इश्यू. बट वी हैव टू गो इन दैट डायरेक्शन. ओके, नेक्स्ट. सो दिस आर द थिंग्स, कोलाबरेटिव लर्निंग पूरा. सो यस, ही शुड बी रिस्क टेकर्स है, रोल मॉडल. मैं बोला है परसिवरेंस, दिस कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स, यू नो. आप कुछ आप इससे ज़्यादा भी बोल सकते हैं. ओके, नेक्स्ट. आई डोंट वॉन्ट टू गो दैट वन. यस, ओके, नेक्स्ट. या नेक्स्ट. मैं लेता हूँ बिकॉज द टाइम इज. यस, आवर जर्नी ऑफ स्कूल्स, it should be like this. Okay, a long way journey. So think about this, what areas we can do leadership. Leading and managing the organization. Managing the organization bolo to apna, you compare with the corporate schools right now. बहुत पीछे है अपन स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन में, मैनेजमेंट में, पुराने किस्म के आल. इवन यू हैव द कंप्यूटर्स, यू डोंट यूज़ द कंप्यूटर्स फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन. स्कूल मैनेजमेंट को आप यूज़ करते हैं क्या? आईसीटी पढ़ाने के लिए अपन को नहीं, वो सोच में है अपन. सो यू हैव टू कॉम्पीट विद द पीपल. चिल्ड्रन प्रोफाइल्स है, उसके मैनेजमेंट कर सकते हैं ना प्रोफाइल्स कंप्यूटराइज करके, उनका कहाँ वीकनेस है डायग्नोस कर सकते हैं ना. इवन यू कैन इश्यू द टीसी सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हैं मैकेनिकली. सो दैट सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी वी आर नॉट यूजिंग. अपन खाली बोलो तो कुछ सुनते नहीं. ऑलवेज वील कुछ अच्छा कुछ काम करे बोलो तो ऑलवेज वील से इन द पेपर और इन द न्यूज़ चैनल कॉर्पोरेट्स को पाठशाला दी टूगा. Why corporate पाठशाला देते? You should have your own standards. Why you are comparing with them? आप पहले है उन्हों पहले है? हाँ, कौन पहले थे? अपन पहले थे ना, फिर उनसे कंपेयर करने का क्या? वो नौबत नहीं आना चाहिए. सो यू हैव टू ग्रो. ओके, यस. आई डोंट वॉन्ट टू टेल अबाउट दिस वन, मैडम बोलते ज़्यादा. यस, so why this focus is new education policy is also saying that these are the key agents who can improve the student learning. Both aapke upar bahut confidence hai NEP mein. Your role is there, ultimately you have to improve the student learning, not putting only infrastructure. Wo facilities ye facility lane mein nahi, ultimately you have that student wo facilities that should be converted into student learning. वो रिसोर्सेस स्टूडेंट लर्निंग में होना चाहिए. ओके, एंड सपोर्टिंग द क्रिएशन ऑफ मीनिंगफुल लर्निंग अपॉर्चुनिटीज स्कूल एंड क्लासरूम्स. व्हाट दिस इज अ, सो इन द बैकड्रॉप ऑफ दिस नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, अपना भी स्कूल लीडरशिप शुड प्ले ए वेरी क्रिटिकल रोल इन द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इन एफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ यूर स्कूल्स. देन ओनली आप 21st century स्कूल्स बोले या फ्यूचर सिटीजन्स बोले, कुछ भी बोलो, ये करो तो होता है. ओके, नेक्स्ट. सो एवरी वन इंडिविजुअल नीड्स स्कूल लीडरशिप डेवलपमेंट. वेर एवर द अपॉर्चुनिटी कम्स यू गो, यू गेट इन टू द स्कूल लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम. ओके, सो नेक्स्ट.
So our school leadership development program is the vision, new generation leaders. Corporate se compete karna chahiye. Okay? In all ways. And we have to develop the infrastructure also, no doubt. But effective utilization should be there. Yes. Every child, every... piche jai, ek minute. This is very important, vision mein. Every child learn, wo disabled children child bhi ro, mentally retarded bhi ho. Aap inclusive education padhte honge na? Inclusive education. Inclusive CWSN jyada sochte. Even if you give a proper training, okay, he can cope up. Wo shayad dusron se thoda piche hoga. Mar kuch na kuch learning to hota hai. Incremental learning to hota hai na? Okay. So every child learns, and we have to believe that last line, every school excels. Aap koshish karo to, primary hoga, single teacher hoga, parwa nahi. Kuch soncho to, kuch improvement la sakte. Okay? Right. Next. So, I think this is the 7 strands of the school leadership where we are focusing the curriculum. Perspective on leadership, developing ourselves, a profession development is needed for our teachers. Okay? Kali HM profession develop ne hoye to bas nahi. You have to make your teachers also professionally develop. Wo kaisa hota? Haan, training ho raha, wahan bhej do training. Ho jata hai kya? Aisa nahi. Internal, aap school mein bhi kar sakte. Learning circles evolve kar sakte. Academic discussions ho sakta. Okay? Classroom observations, feedback system hota. Okay, there are many ways where you are not focusing. Profession development bolte training kahi ho raha, manu mein ho raha. Okay, dip it. Aisa nahi. Take their experiences, have a discussion. Ya manu mein attend karne ke baad, are kya seekhe, kya hai, kuch academic exchanges to hona chahiye na. Mentoring hona chahiye na, mentoring. After all, your experience 25 years, 30 years experience hai HMs bane ko. Aapka experience, आपका टीचिंग एक्सपीरियंस एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस आपका टीचर से शेयर करते हैं क्या? कौन सुनता कौन? प्रॉब्लम वो है. आप बोलने को तैयार हैं तो उन सुनते नहीं. दैट्स ये मेंटरशिप. आफ्टर ऑल यू हैव ए वेरी गुड एक्सपीरियंस. आप मैथमेटिक्स में टीचर हैं. यस, व्हाई डोंट यू एटलीस्ट हैव ए डिस्कशन विद द मैथमेटिक्स टीचर्स इन योर स्कूल. मेरा तजुर्बा ऐसा ऐसा करा, ये करा. एटलीस्ट गाइड देम थ्रू लेसन प्लान और समथिंग टीचिंग स्टार्ट. ये मेंटरिंग ये अपना स्कूल में नहीं हो रहा. यू थिंक अबाउट दिस वेरी सीरियसली. कोई बाहर से आके अपना ये आजकल मॉनिटरिंग के ऊपर बहुत चल रहा है. आप करो तो ये पूरा नौबत नहीं आता था ना. द फर्स्ट फ्रंटलाइन लीडर्स ऑफ द स्कूल हेड्स. आप 24 आवर्स रहते अवेलेबिलिटी. दे नो नीड फॉर मॉनिटरिंग फ्रॉम MEO आना या स्टेट से आना डिस्ट्रिक्ट से. वो कभी आते कभी जाते, आप रहते हैं. सो यू हैव टू एम्पावर यूर सेल्फ. ये काम अपन फंडामेंटली नहीं कर रहे. मुश्किल है थोड़ा, इतना आसान से मैं बोल रहा हूँ, मगर यू हैव टू डेवलप दैट मैकेनिज्म्स. ओके, आई थिंक विद दिस आई होप डेफिनेटली विद इन द टाइम बिकॉज यू हैव द अदर प्रोग्राम्स. ओके, सो जस्ट आई गिवन ए ब्रीफ आइडिया अबाउट द school leadership development program, how the school leadership is very necessary for our revitalizing our schools, revitalizing our schools. Sonchiye aap deeply. Okay? Right, thank you. Thank you sir, thank you so much. Chunki shuru se hi hamara program delay ho gaya, to isliye hum aapko zyada sun nahi sake. Phir bhi aapka bahut bahut shukriya. मैं बिना वक्त ज़ाया किए प्रोफेसर सिद्दीकी मोहम्मद महमूद सर से दरख्वास्त करूँगा कि इंटर्नशिप के हवाले से मुख्तसरन अपना खिताब पेश करें सर. ऑनरेबल डीन HOD एंड आवर रेस्पेक्टेड गेस्ट प्रोफेसर सुरेश बाबू सर, आवर डियर कलीग्स एंड डियर स्टूडेंट्स, यकीनी तौर पर सुबह से आप लोग सुन रहे हैं और इस बात का तकाजा है कि अब आपको थोड़ा सा रिफ़्रेश किया जाए. तो मैं अपनी बात एक जोक से शुरू करूंगा. वो जोक मेरे टॉपिक से रिलेटेड है, इसलिए आप मुझ पर एतराज़ नहीं कर सकते कि आपने जोक क्यों सुनाया.
थ्योरी और प्रैक्टिकल के दरमियान क्या फ़र्क हो जाता है उसको बताने के लिए मैं जोक आपको सुना रहा हूँ। उससे पहले मैं हमारे गेस्ट स्पीकर को मुबारकबाद दूँ कि उनसे बहुत अच्छा खिताब हमने सुना। सर, आई रियली फील वेरी हैप्पी एंड प्राउड टू बी द लिसनर ऑफ योर लेक्चर। एक ग्रेजुएट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी से पढ़कर फारिग हुए, वो थ्योरी में खूब इंटरेस्ट था उनको, प्रैक्टिकल में कुछ दिलचस्पी लेते नहीं थे। ही वॉज वेरी मच इंटरेस्टेड इन थ्योरी और थ्योरी का एग्जाम पास करके, पीएससी एग्जाम, पब्लिक सर्विस कमीशन एग्जाम पास करके वो एग्रीकल्चरल ऑफिसर नॉमिनेट हो गए। अब पहली पोस्टिंग पे गए तो ऑफिस को रिपोर्ट किया और इंस्पेक्शन के लिए निकले, सर्वे करने के लिए निकले। तो वो इत्तेफाक की बात यह है कि मैंगो सीजन था, आम का मौसम था, हर जगह आम थे। अब वो एक देहात से गुजर रहे, वहाँ उन्होंने देखा कि एक खेत में आम के पेड़ लगे हुए हैं लेकिन उन आमों के पेड़ पर एक भी आम नहीं, जबकि बाकी जगह जो है खूब फल लगे हुए हैं, फूल लगे हुए हैं। तो उनको बहुत गुस्सा आया, उन्होंने कहा किसका खेत है ये? तो किसान को पेश किया गया उनके सामने कि साहब इनका खेत है। तो किसान से उन्होंने कहा कि ये मैं क्या देख रहा हूँ, आमों का मौसम है और आपके खेत में जितने पेड़ हैं उन पर एक भी आम नहीं है। इससे पहले कि किसान कुछ कहता, उन्होंने कहा कि वो आप कागज़ लेकर आइए, मैं आपको बताऊंगा इतनी खाद डालना है, कौन सी खाद डालना है, पानी कैसा देना है, सब उन्होंने पूरा पेपर तैयार करके दिया और कहा कि यह आप रखिए अपने पास, इस पर अमल कीजिए, अगले साल मैं जब आऊँ तो मुझे आम दिखाई देना चाहिए, अगर आम दिखाई दिए तो मैं हुकूमत को रिकमेंड करूंगा कि आपको 1,00,000 रुपये का इनाम दिया जाए। तो उसने कहा, किसान ने कहा, सर अगर आम दिखाई दिए तो आप मुझे 1,00,000 रुपये का इनाम देंगे, मैं आपको बदले में 2,00,000 रुपये का इनाम दूंगा। उसने कहा, ऐसा क्यों कहते हैं आप? कहा कि नहीं, फार्मूला तो आपका सही है लेकिन ये पेड़ तो आम के नहीं है, तो अंबाड़ी के है। तो अंबाड़ी के पेड़ पर कितनी भी अच्छी खाद डाली जाए और कितना भी पानी दिया जाए तो आम तो नहीं आएंगे, ये बात तो बिल्कुल तय है। तो थ्योरी और प्रैक्टिकल में कभी जाकर ऐसा डिफरेंस हो जाता है। और इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जो इंटर्नशिप है वो हमारा प्रैक्टिकल है, उसकी अपनी अहमियत है और उस थ्योरी को कनेक्ट करने की ज़रूरत होती है उस प्रैक्टिकल से, इंटर्नशिप से। तो इंटर्नशिप प्रोग्राम की क्या अहमियत है, मेरे बाज़ साथियों ने कहा कि इस टॉपिक पर और भी गुफ्तगू होने वाली है, तो मैंने कहा कि आप इत्मीनान रखिए, मैं किसी के भी टॉपिक में इंक्रोचमेंट नहीं करूँगा, मैं बहुत जनरल किस्म की गुफ्तगू करूँगा यहाँ पर। तो सबसे पहली बात तो ये कि जो थ्योरी आप यहाँ क्लासेस में सीखते हैं उनको कैसे प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना, उसके लिए इंटर्नशिप होती है। जो स्किल्स आप टीचिंग स्किल्स यहाँ पर सीखते हैं पीयर टीचिंग के ज़रिए से, माइक्रो टीचिंग के ज़रिए से, उन स्किल्स को क्लब करके जब आप एक ग्लोबल लेसन पढ़ाने के लिए जाते हैं तो उन स्किल्स का कैसे इंटीग्रेशन करना है और कैसे इस्तेमाल करना है वो आप सीखते हैं वहाँ पर। फिर क्लासरूम के डायनेमिक्स क्या है, किस तरीके से क्लासरूम कंडक्ट की जाती है, उसका एक प्रैक्टिकल वहाँ आपको सीखने का मौका मिलता है। फिर बतौर ख़ास जो प्रिंसिपल्स और टीचर्स यहाँ पर मौजूद हैं उनके लिए मैं अर्ज़ करूँ कि एक कोलैबोरेशन होना चाहिए ट्रेनी या स्टूडेंट टीचर्स और स्कूल के जो टीचर्स हैं, जो उनके मेंटर्स होते हैं सब्जेक्ट वाइज, उनके दरमियान एक कोलैबोरेशन पैदा करने के लिए इंटर्नशिप रखी जाती है। फिर ये प्रैक्टिस जो है आंखें बंद करके अपने दिमाग को बिल्कुल लॉक करके नहीं होनी चाहिए बल्कि रिफ्लेक्टिव थिंकिंग के साथ होना चाहिए कि जो थ्योरी मैंने पढ़ी थी उसको मैं कैसे इंप्लीमेंट कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे किन किस्म के चेंजेस की ज़रूरत है और कैसे मैं अपने प्लान को मोल्ड कर सकता हूँ, किस तरीके से उसमें इलास्टिसिटी पैदा कर सकता हूँ, ये सब देखने के लिए होता है। लेसन प्लान तो अपनी जगह पर है, चाहे हर्बर्शन स्टेप से लेसन प्लान हो, चाहे कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन के तहत लेसन प्लान जो तैयार किया गया था वो हो, या आजकल कंस्ट्रक्टिविज्म के तहत जो लेसन प्लान तैयार किया जा रहा है 5 E's के और 7 E's के जरिए से, वो लेसन प्लान हो, लेसन प्लान का फॉर्मेट वक्त के हिसाब से यहाँ ज़रूर सिखाया जाता है और उस पर हम चाहते हैं कि इम्प्लीमेंटेशन भी हो। और उस पर किस तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो, जाहिर है कि उसमें एक फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए और एक अच्छा एक्सपीरियंस टीचर जानता है कि किस तरीके से उसको मोल्ड करना है।
इंटीग्रेशन ऑफ पेडागॉजिकल थेरीज, जैसे मिसाल के तौर पर कंस्ट्रक्टिविज्म के तहत जो थेरी आई है हमारे सामने, अब उस थेरी को हम प्रैक्टिकली कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, इस यकीन के साथ ट्रेनी ने इंप्लीमेंट करना है, स्कूल टीचर या स्टूडेंट टीचर ने इंप्लीमेंट करना है कि नॉलेज मैं नहीं दे रहा हूँ बल्कि तलबा अपने साबिका मालूमात और तजुर्बात की बुनियाद पर अपनी नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। ये अप्रोच उसका होना चाहिए। ऐसा अप्रोच उसका आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इस पर नज़र रखने की ज़रूरत है। एक्सपोजर टू डाइवर्स लर्निंग एनवायरमेंट, ज़ाहिर है कि यहाँ पर थेरीज ऑफ लर्निंग पढ़ाई जाती है, लर्निंग के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जाती है, लर्निंग स्टाइल पढ़ाया जाता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जाकर आप देखते हैं कि हर तालिबे इल्म बहुत मुनफरिद होता है, बहुत यूनिक होता है। तो उस यूनिक तालिबे इल्म से आप कैसे डील कर सकते हैं, वो एक्सपीरियंस सिखाने के लिए इंटर्नशिप होती है। फिर असेसमेंट करना होता है कि एक ट्रेनी का जो डेवलपमेंट है वो सही रुख पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, उसका असेसमेंट करना है, उसको फीडबैक देना है, उसकी एक प्रोफेशनल आइडेंटिटी बनाना है। अभी तक वो डिपार्टमेंट में रहते हुए, कॉलेज में रहते हुए सिर्फ एक तालिबे इल्म था, अब पढ़ाने के लिए जब गया तो वहाँ उसकी आइडेंटिटी एक टीचर के तौर पर होनी चाहिए। कम से कम स्कूल के तलबा के दरमियान उसकी अपनी एक हैसियत है। तो आपने देखा होगा कि यहाँ डिपार्टमेंट से जो टीचर्स आते हैं वो भी और आप भी इस बात का ख्याल करते हैं कि बच्चों के सामने स्टूडेंट टीचर की कोई इंसल्ट ना की जाए, उसको जो भी मशवरा देना हो बच्चों के बगैर, बच्चों के सामने रहे बगैर उसको वो मशवरे दिए जाते हैं, इसीलिए कि उसकी एक प्रोफेशनल आइडेंटिटी बच्चों के सामने इस्टेब्लिश होना चाहिए, बच्चों के सामने उसका इमेज वैसा ही होना चाहिए जैसे कि एक टीचर का होता है। अब जाहिर है कि इसमें हमारा क्या रोल है, ये तो वो मकासद है जिनके तहत हमने इंटर्नशिप प्रोग्राम रखा, इसमें हम स्कूल टीचर की हैसियत से क्या रोल अदा कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये स्कूल का एक ओरिएंटेशन तालिबे इल्म को मिलना चाहिए कि स्कूल सिस्टम किस तरीके से काम करता है, पूरा स्कूल जो यूनिट है, प्लांट है, वो कैसे फंक्शन करता है। लेसन प्लानिंग और एग्जीक्यूशन, लेसन प्लानिंग के सिलसिले में गाइडेंस यहाँ से मिलती है, वो उसके मुताबिक लेसन प्लान सही तौर पर बनाया है कि नहीं बनाया। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि तालिबे इल्म जो है यहाँ की वक्त की कमी का फ़ायदा उठाते हुए वो स्कूल चला जाता है, उसने लेसन प्लान नहीं बनाया होता है, अप्रूव नहीं करवाया होता है। तो क्या हमारे जो ट्रेनीज आपके पास पहुँच रहे हैं वो अप्रूव्ड लेसन प्लान के साथ पहुँच रहे हैं कि नहीं पहुँच रहे, इस बात को यकीनी बनाना, ये एक बड़ा अहम किरदार है जो स्कूल्स अदा कर सकते हैं। और फिर अगर लेसन प्लान बना कर लेकर आया है तो अपने लेसन प्लान के मुताबिक वो तदरीस करने की कोशिश कर रहा है कि नहीं कर रहा है। बाज़ मरतबा लेसन प्लान एक तरफ रह जाता है और बिल्कुल फ्री स्टाइल में एक तकरीर चलती है क्लास में, तो वैसा नहीं होना चाहिए, बल्कि लेसन प्लान को उसके लेटर एंड स्प्रिट उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश होनी चाहिए। प्रोवाइडिंग कंस्ट्रक्टिव फीडबैक, एक बड़ा मसला जो है ये है कि तालिबे इल्म जो स्टूडेंट टीचर्स हैं हमारे, वो अक्सर ये शिकायत लेकर आते हैं कि स्कूल की क्लासरूम में डिसिप्लिन हम कैसे कायम करें ये हमारी समझ में नहीं आता। इसलिए कि जब स्कूल के टीचर्स जाते हैं तो क्लासरूम में तलबा खामोश बैठते हैं, लेकिन जब हम जाते हैं तो आपस में बातचीत करते हैं, शोर शराबा करते हैं, हमको पढ़ाने नहीं देते हैं। ये अक्सर एक मसला है जो बच्चे रिपोर्ट करते हैं आकर यहाँ पर। तो मैं अक्सर उनको इसका जवाब दो अल्फाज में देता हूँ। मैं उनसे कहता हूँ कि अगर आपको क्लासरूम में डिसिप्लिन रखना है तो दो बातों को यकीनी बनाना होगा। नंबर वन, आपकी टीचिंग ऐसी हो जो उनके समझ में आए, अंडरस्टैंडिंग लेवल, और दूसरे ये कि इतनी दिलचस्प हो कि वो बाकी हरकतों से बाज आ जाए। इन दो चीज़ों के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। टीचिंग उनके लेवल पर होना चाहिए और टीचिंग दिलचस्प होनी चाहिए। दो चीज़ें अगर पैदा कर लें, जब तक ये पैडल चलेगी साइकिल आगे बढ़ते रहेगी क्लासरूम में। इसको यकीनी बनाने के लिए ज़ाहिर है कि ये क्लासरूम मैनेजमेंट का जो सवाल है एक बहुत अहम सवाल है। इसमें आपका जो तजर्बा है स्कूल टीचर की हैसियत से, प्रिंसिपल की हैसियत से, ये गैर मामूली रोल अदा कर सकता है। ज़ाहिर है कि कंटेंट वही है, किताब वही है, सबक वही है, पढ़ाने का अंदाज़ थोड़ा सा बदल सकता है, लेकिन ये क्या बात है कि एक तजर्बेकार टीचर की क्लास में तलबा एकदम खामोश बैठते हैं। एक बात तो ये भी है कि प्रेशर होता है उनका, लेकिन दूसरी बात ये भी है कि तजर्बेकार उस्ताद इन दो चीज़ों को यकीनी बनाता है कि हर तालिबे इल्म की समझ में भी आए और उसको दिलचस्प भी महसूस हो। जब तक कि ये दो चीज़ें रहेंगी तो उस वक्त क्लासरूम में डिसिप्लिन रहती है। ये बात अमली तौर पर तालिबे इल्म को समझाना है। बातें तो और भी बहुत सारी हैं, लेकिन मेन बात यह है कि स्कूल के पूरे माहौल में रहते हुए, वहाँ की टीचिंग को देखते हुए, यहाँ के जब तलबा जाएँ तो उन अच्छी चीज़ों को कैसे ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, इस बात को यकीनी बनाना। एक छोटी सी मिसाल मैं आपको देकर अपनी बात को ख़त्म करूँगा।
आपने दो मशहूर तहज़ीबों का नाम सुना है, यूनान और रोम। दोनों तहज़ीबें अपने वक्त में बड़ी मशहूर थीं और कहते हैं कि अक्सर मुख्तलिफ़ मामलात में दोनों के दरमियान चपकलिश चलते रहती थी, लड़ाई झगड़ा चलता रहता था। एक मरतबा ऐसा हुआ कि इत्तेफाक से रोम के बादशाह के अंडर में यूनान भी आ गया। दोनों तहज़ीबें जो अपने आप को बड़ी समझती थी, अजीम समझती थी, एक ही बादशाह के अंडर में आ गई। रोम का बादशाह, अब यूनान भी उसके अंडर में आ गया। तो उन दोनों के फ़नकारों के दरमियान, जो मुसव्विर थे, पेंटर्स थे, उनके दरमियान के रोमी पेंटर्स कहते थे कि हमारी पेंटिंग सबसे अच्छी होती है दुनिया में, और यूनानी पेंटिंग्स बनाने वाले पेंटर्स कहते थे कि हमारी पेंटिंग सबसे अच्छी होती है। तो जो बादशाह रोम का था उसके अंडर में दोनों भी थे, उसने कहा कि हम ऐसा फ़ैसला नहीं करेंगे, हम एक कंपटीशन रखते हैं, दोनों को अपना अपना उसमें हिस्सा लेना होगा और हम देखकर फैसला करेंगे कि किसकी पेंटिंग सबसे अच्छी है। तो दो दीवारें बना दी गई, बहुत अच्छी दीवारें, लंबी दीवारें बना दी गई। यूनानियों से कहा गया कि आप इस पर अपनी पेंटिंग दिखाइए, और रोमियों से कहा कि आप इस पर अपनी पेंटिंग दिखाइए, और दरमियान में एक पर्दा लगा दिया गया ताकि एक दूसरे की नकल ना हो, है ना, चीटिंग ना। अब यहाँ पर यूनानी फ़नकार अपने फ़न का मुजाहरा कर रहे हैं, यहाँ पर रोमी फ़नकार अपने फ़न का मुजाहरा कर रहे हैं, और दोनों को मालूम नहीं कि दूसरी साइड में क्या चल रहा है। अब वक्ते मुकर्रा पर रोम का बादशाह, उसने टॉस किया, पहले किधर जाना है, टॉस किया। इत्तेफाक की बात यह है कि रोम की तरफ ही उसका निकला, कुरा अंदाजी जो है वो रोम के हक़ में हुई। तो पहले रोम की पेंटिंग्स वो देखने के लिए गया, और ज़ाहिर है कि उसके अपने मुल्क के पेंटर्स थे, तो एक फितरी लगाव भी था और पेंटिंग्स भी बहुत खूबसूरत थी। वो अशश कर उठा, उसने कहा कि इससे बेहतर पेंटिंग क्या हो सकती है दुनिया की, किसी कोने में नहीं हो सकती इससे। तो तबीयत तो चाह रही थी कि फैसला भी डिक्लेयर कर दूँ, लेकिन बादशाह था, उसको इंसाफ करना था। उसने कहा कि नहीं नहीं ठीक है, हमने आपकी पेंटिंग्स देख ली, हम उधर भी जाएंगे। ऐसा कहकर वो दूसरी तरफ से, दूसरी साइड चला गया जहाँ यूनानियों ने अपनी पेंटिंग का मुजाहरा किया था। अब वहाँ देखता तो दीवार पे कोई तस्वीर नज़र नहीं आ रही, कोई तस्वीर नहीं थी। हाँ, एक बात थी कि दीवार बहुत साफ़ सुथरी, सैकल की हुई, पॉलिश की हुई, चमकती हुई थी। तो बादशाह ने पूछा कि आपकी पेंटिंग्स कहाँ है, आपने क्या उस तरफ बनाई है, दीवार के उस तरफ बनाई है? कहा कि नहीं सर, यही हमारा फ़न है, बादशाह सलामत, यही हमारा फ़न है। कहा क्या फ़न है, ये तो खाली दीवार नज़र आ रही है। कहा कि हम आपसे एक इजाज़त चाहते हैं। कहा कि क्या? कहा कि ये जो पर्दा बीच में लगा हुआ है, आप इसको हटा दें। बादशाह ने कहा इससे क्या होगा? उन्होंने कहा नहीं, आप इजाज़त तो दीजिए। बादशाह ने इजाज़त दी, पर्दा हटा दिया गया। अब जैसे ही पर्दा हटा तो रूमियों के पेंटिंग का अक्स, उसका इमेज, उस सैकल की हुई, पॉलिश की हुई दीवार में दिखाई देने लगा, एक फर्क के साथ। जो लोग पेंटिंग वाले हैं, आर्ट के लोग हैं, वो जानते हैं कि कलर्स दो किस्म के होते हैं, कोल्ड कलर्स और हॉट कलर्स। तो जो कूल कलर्स होते हैं वो आंखों को चुभते नहीं हैं, जो हॉट कलर्स होते हैं वो आंखों को चुभते हैं। तो रोमियो ने दोनों कलर्स का इस्तेमाल किया था, कहीं पर नज़रें जो है वो उनमें वो चुभती नहीं थी पेंटिंग्स, और कहीं पर चुभती भी थी। लेकिन अब जब अक्स आया सामने तो दीवार में जो पेंटिंग्स थी, पेंटिंग्स तो पूरी थी, नक्शो निगार तो पूरे वही थे, लेकिन ख़ास बात यह थी कि हॉट कलर्स का कोई असर यहाँ पर नहीं था, इसलिए कि वो कूल कलर्स बन गए थे, पूरे के पूरे वही नक्शो निगार थे। बादशाह ने कहा कि अच्छा, वंडरफुल, मैं आपकी बात समझा नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? आपने तो उसको जज कर लिया, उनकी पेंटिंग को जज कर लिया बस। तो उन्होंने कहा बादशाह सलामत, तवील अरसे की जंग के बाद, चपकलिश के बाद, लड़ाई झगड़ों के बाद, हमने ये फ़न सीख लिया कि उनकी सारी अच्छाइयों को अपने फ़न में कैसे जज्ब कर लिया जाए, और इस बात को कैसे यकीनी बनाया जाए कि उनकी कोई कमी का असर हमारे फ़न पर ना आए। बस अगर हमारे पास कोई फ़न है तो अब यही फ़न है। बादशाह ने कहा कि इससे बढ़कर फ़न क्या हो सकता है कि आप दूसरों की अच्छाइयों को जज्ब करने वाले बने और उनकी कमियों को छोड़ने वाले बने, यकीनी तौर पर ये फ़न ज़्यादा बेहतर है। तो इंटर्नशिप के पूरे माहौल में इस फ़न को यकीनी बनाना है
कि स्कूल के माहौल से जितनी अच्छी चीज़ें प्रैक्टिकली सीखने का मौका मिलता है, हमारे स्टूडेंट ट्रेनीज को सीखने में आप मदद करें, और खुदा ना खास्ता कोई कमी रह गई किसी वजह से, तो उस कमी का असर इन बच्चों पर ना आने पाए, इसलिए कि मुस्तकबिल में इनको ऐसा इफ़ेक्टिव टीचर बनाना है जो सिर्फ नेशनल लेवल पर नहीं बल्कि ग्लोबल लेवल पर भी एक सक्सेसफुल टीचर साबित हो। इसमें जितना रोल डिपार्टमेंट का रहेगा उतना ही आपके कोलेब्रेशन को भी क्रेडिट जाएगा, और कोई कहे न कहे वो तालिबे इल्म उसके लिए बहुत यादगार मौका रहेगा कि वो अपनी इंटर्नशिप को ये कहे कि मेरी इंटर्नशिप आपके स्कूल में रहने की वजह से सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव साबित हो रही है और उसका असर मेरे पूरे करियर पर आ रहा है। तो एक तालिबे इल्म के करियर को पूरा रुख देना, वो इंटर्नशिप का जो स्कूल है उस स्कूल के प्रिंसिपल और उसके जो टीचर्स हैं उस समझे तो एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, और न समझे तो एक बर्डन है। मैं समझता हूँ कि आप तमाम लोग साहिब समझ हैं, बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर आप लें, एक ऐसे मौके के तौर पर लें कि जिसमें आपको एक अच्छे टीचर की तैयारी में अपनी खिदमात अपना कंट्रीब्यूशन पेश करने का मौका मिल रहा है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया सर, इंटर्नशिप के मौजू पर आपने एक तफसीली गुफ्तगू की। चूँकि वक्त बहुत कम है, मैं प्रोफेसर वर्नाजा एम डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग से दरख्वास्त करूँगा कि 4 साल ITEP कोर्स से मुतलिक चंद मालूमात फराहम करें। आज जो है टॉपिक वो NEP 2020 पे है एंड ITEP कनेक्टेड। सो ITEP, व्हाई डिड इट कम? सो एज आई बिलीव NEP इज़ द मच नीडेड चेंज। हम लोग एक तरह से एक सिस्टम में आदत पड़ गई थी और एक जगह से रुक गए थे, सेम काम साल दर साल कर रहे थे। तो ज़िंदगी में कभी कभी इस तरह का चेंज भी चाहिए, शायद वो डिसरप्शन, वो चेंज जो है NEP 2020 हमारी जहन में और हमारी दिलों में लाई है कि कुछ अलग करेंगे। सो उस आशा के साथ, हाँ ऑलरेडी ये बात बताई गई, स्ट्रक्चर जो है जो हम लोग सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस में ऑलरेडी एडॉप्ट है, लेकिन शायद अभी हमारी लोकल तेलंगाना गवर्नमेंट हैज़ नॉट एक्सेप्टेड इट, बट इस वजह से हम आपसे कनेक्ट भी हो रहे हैं कि हम लोग ऑलरेडी इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। हमारे बच्चे जो आपके पास आएंगे इसी सोच के साथ आएंगे। सो थोड़ा स्ट्रीम्स हो सकते हैं, नॉर्मल जो दूसरी BEd कॉलेज से आपके पास आएंगे वो पुराना सिस्टम से आएंगे, और हमारे बच्चे जो आपके पास आएंगे इस सोच के साथ आ रहे हैं कि हम लोग ऑलरेडी NEP 2020 और ITEP को हम लोग कबूल कर चुके हैं और उसी को हम आगे लेके जा रहे हैं। सो देर आर डिफरेंट रिफॉर्म्स, यू कैन जस्ट गो थ्रू दिस। ITEP जो है, यू कैन मूव, ये UG का NEP 2020 के हिसाब से दे स्टार्टेड विथ अ 4-year UG प्रोग्राम विच वी हैव स्टार्टेड इन मानू। हमने अपना BA BSc BCom भी 4Y UG बनाया है, जहाँ 3 साल UG प्रोग्राम होगा या 4th year विथ ऑनर्स एंड रिसर्च डिग्री होगा, और मास्टर्स डिग्री भी 5 year का अभी चालू नहीं हुआ वो भी हो सकता है, और MPhil तो बिल्कुल बंद हो गई है। सो टीचर एजुकेशन इसके तहत कैसी बड़ी चेंज हुई, उसी तरह से जैसा 4Y UG है। और हाल ही में जिस मीटिंग की जिक्र हमारा रजिस्ट्रार साहब कर रहे थे, हमारे ITEP के बच्चों को पूछा गया आप ITEP में क्यों आए, तो एक ही सेंटेंस उन्होंने, जो नारा चल रहा है उसी को पकड़े थे, हमने टीचर एजुकेशन बाय चॉइस आए, बाय चांस नहीं। BEd आफ्टर ग्रेजुएशन कभी कभी हम बाय चांस उसमें चले गए, है सब कर रहे हम भी कर रहे हैं। जैसा एक 12th के बाद एक डॉक्टर बनने के लिए मेडिसिन में जाता है, जैसा 12th के बाद एक इंजीनियर बनने के लिए BTech में जाता है, वैसा ही 12th के बाद ये बच्चे जो आएंगे वो टीचर बनने के लिए ही आ रहे हैं। DLED जो हमारा चल रहा है उसमें और इसमें फ़र्क क्या है? DLED इज़ ओनली अ टीचर एजुकेशन प्रोग्राम वेयर वी हैव ओनली एजुकेशन कोर्सेस। सो उसके बाद वो ग्रेजुएशन कर रहे थे। ये ITEP का स्पेशल खासियत यही है कि ये बच्चे जो है ग्रेजुएशन के साथ साथ एजुकेशन भी करेंगे, और ये 4 साल BEd कोर्स नहीं है, ये एक है कि 4 साल BEd चलेगी,
वन ईयर था, टू ईयर हो गया, टू ईयर फोर ईयर होगा, नहीं, पहले तो वो वहम हमसे निकलना है कि ये चार साल एक इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है जिसमें दो डिग्रीज उनको मिलती है, एक ग्रेजुएशन और एक बीएड भी, ओके। उस तरह की कोर्स मैं भी 40 साल पहले की हूँ, जहाँ मुझे एमएससी भी मिला था और बीएड भी मिला था, जहाँ हम लोगों को एक पार्ट ऑफ आवर ब्रेन को दो पार्ट बना लीजिए, एक पार्ट एमएससी पढ़िए, एक पार्ट एजुकेशन पढ़िए, और एक छोटा सा वेन डायग्राम में इंटीग्रेशन ऑफ बोथ भी होता है। यहाँ भी ग्रेजुएशन है, एक वेन डायग्राम में टीचर एजुकेशन है, एक इंटीग्रेशन है बीच में, जो दोनों को मिला के साथ में ले चलने की काम होगी। सो यहाँ प्लीज़ गो अहेड, यहाँ टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स, देर विल बी फोर ईयर इंटीग्रेटेड टीचर बीएड प्रोग्राम, टू ईयर का बीएड चली जाएगी, क्या मेरी डिग्री जो मैंने लिया टू ईयर का वो उसका वैल्यू नहीं रहेगी? नहीं रहेगी, बाद में भी टू ईयर हो सकता है, जो थ्री ईयर ग्रेजुएशन के बाद आना चाहते हैं उनका टू ईयर बीएड जारी रहेगा। क्या ये वन ईयर बीएड पूछा गया अभी इसके बारे में, अभी फोर ईयर यूजी करने के बाद वन ईयर बीएड किसको दिया जाएगा, किसको ये एलिजिबिलिटी होगा? एनसीटी इस पर अभी काम चल रही है, ये अभी हकीकत में नहीं बदली है, फोर ईयर इंटीग्रेटेड बीएड तो हकीकत बन गई है। गो अहेड फादर। हाँ, इसमें एक बहुत स्पेसिफिक बात है जो मैं आपकी अटेंशन उस तरफ ड्रॉ करना चाहती हूँ। ये प्रोग्राम जो चलता है आईटेप, हमारी यहाँ से आपके पास जो अगला साल से बच्चे आएंगे वो सेकेंडरी लेवल के लिए बीएड ट्रेनिंग लेने वाले बच्चे आ रहे हैं, लेकिन आईटेप में फोर डिफरेंट प्रोग्राम्स है, एक स्टेज स्पेसिफिक प्रोग्राम्स, एक है फाउंडेशनल लेवल, दूसरा प्रिपरेटरी, तीसरा मिडिल और चौथा सेकेंडरी स्टेज। ये सेकेंडरी स्टेज वाले 9th, 10th, 11th, 12th के लिए दे आर गेटिंग ट्रेन्ड। सो अगेन आई एम ऑलवेज एबल टू रिलेट टू दिस बिकॉज माय ट्रेनिंग वाज डन फॉर ओनली 11th एंड 12th व्हेन आई डिड माय बीएड देयर। इंटीग्रेटेड में मेरी पूरी ट्रेनिंग वाज डन फॉर टू बिकम अ पीजीटी, सो मेरी ट्रेनिंग वाज डन फॉर 11th एंड 12th ओनली। यहाँ ये लोग बोथ 9th, 10th, 11th, 12th जो अभी स्टेज बदली है 5+3+3+4, ये प्लस फोर वाली लास्ट स्टेज के लिए ये ट्रेनिंग होगी। हो सकता है इन फ्यूचर मानू में ऑप्ट फॉर एनी अदर कोर्स वेयर वी माइट ट्रेन टीचर्स फॉर फाउंडेशन, वी माइट ट्रेन टीचर्स फॉर प्रिपरेटरी, वी माइट ट्रेन टीचर्स फॉर अदर स्टेजेस ऑल्सो वेयर दे विल कम टू यू फॉर दैट। तो क्या अभी जो टीचर्स हैं वो अगर इसमें कुछ नयापन है, डेफिनेटली यू विल गेट योर एफ डी पीज ट्रेनिंग्स सो दैट वी कम। सो ये टीचर जो बन के आएंगे वो अगर एक स्टेज स्पेसिफिक बी एड किए हैं तो उसी में वो लोग टीचर बन जाएंगे, और हमसे ये भी वादा कर रहे हैं गवर्नमेंट और एन सी टी ई की सबकी सैलरी एक ही होगी, ये नहीं कि पी आर टी माने कम और पी जी टी माने ज़्यादा। सो आने वाली कल नई सुबह में पीआरटी को भी वही स्केल मिलेगी इफ़ दे हैव डन फाउंडेशनल बीएड कोर्स एज अ सेकेंडरी स्टेज बीएड कोर्स। सो दिस इज व्हाट वी लुक फॉर इन द फ्यूचर। इसमें भी यही है कि गो अहेड स्टिल दिस इज अबाउट ईच ग्रेड स्टेज, स्टिल यू गो अहेड, दिस इज अनदर थिंग व्हाट वी कॉल एज मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट। क्या एक साल के बाद किसी को कोई भी वजह से अगर कोर्स छोड़ देंगे क्या उसका ख़त्म हो गई? अभी भी एक बच्ची हमारी बीएड में फर्स्ट सेमेस्टर के बाद ड्यू टू सम रीज़न शी हैज़ कैंसल्ड हर एडमिशन एंड नाउ शी कम्स बैक एंड सेज अभी जा रही हूँ कल, क्या नेक्स्ट ईयर में जब आऊँगी आप मुझे सीट देंगे क्या? नहीं, जिस तरीके से हमारी सिस्टम अब बनी है उसको सीट मिलने की चांस नहीं है, उसको दोबारा एंट्रेंस ही लिखना पड़ेगा, आना पड़ेगा। अब ये फोर ईयर आईटेप में ये है, एक साल के बाद जाएंगे तो उन्होंने अभी ये पूरा चक्कर है क्रेडिट्स का, तो इतना क्रेडिट आपके पास है तो अगली बार आप उस क्रेडिट्स को लेके आएंगे और आगे बढ़ सकते हैं विद इन द टाइम पीरियड विच द यूनिवर्सिटीज़ विल स्पेसिफाई। सो एंट्री है
एग्जिट है, एक साल बाद आपने किसी वजह से छोड़ा, ये सर्टिफिकेट डिप्लोमा जो अभी हमारी प्रिंसिपल्स है, आप सोच लीजिए ये डिप्लोमा जो दो साल बाद मिलता है वो डीएलएड के इक्वल नहीं है। दिस इज जस्ट अ टू ईयर डिप्लोमा। एक टीचर बनने के लिए फोर ईयर का कोर्स ख़त्म करने से ही उनको टीचर बनने की एक तरह से लाइसेंस मिलेगी, एक तरह से पासपोर्ट मिलेगी। तब तक वो दे कैन नॉट बिकम अ टीचर अनलेस दे फिनिश द फोर ईयर कोर्स। सो वो नाम है, एक साल के बाद एक सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा, तीन साल के बाद ग्रेजुएशन। यहाँ ग्रेजुएशन के बाद वो पीजी चाहिए तो ज्वाइन कर सकते हैं। तीन साल के बाद जो कोर्स उसने एजुकेशन, एक हिस्सा जो है मोर देन हाफ इज एजुकेशन, हाफ ऑलमोस्ट, एंड द अदर हाफ इज फॉर वन मेजर एंड वन माइनर सब्जेक्ट। वो मेजर सब्जेक्ट में वो चाहिए तो तीन साल बाद यूजी डिग्री ले जाके टू ईयर एमएड कर सकते हैं। सो दिस इज द लिटिल थिंग आई वांटेड टू टेल यू। मानू में हमने ऑलरेडी फोर ईयर आईटेप आगाज किया है इस साल। नेक्स्ट ईयर मैं क्या चाहती हूँ, स्टैंडिंग ईयर बिफोर यू, उर्दू मीडियम के आपके स्टूडेंट्स जो अभी टेंथ कर रहे हैं उनको थोड़ा मोटिवेट करिए कि दो साल बाद दे हैव एन ऑप्शन ऑफ बिकमिंग अ टीचर लाइक यू, एंड इन उर्दू मीडियम दे हैव एन ऑप्शन टू ज्वाइन मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी। सो दैट्स द मैसेज आई वॉन्ट टू गिव यू, दैट आप एनकरेज करिए टीचर बनने के लिए, बच्चों को मोटिवेट करिए और उनको ये रास्ता है, तीन साल ग्रेजुएशन के बाद नहीं, प्लस टू के बाद टीचर बन सकते, ये बताइए। एक लास्ट वर्ड मैं जोड़ती हूँ, क्योंकि मैं डायरेक्टर ऑफ एडमिशन्स हूँ मानू में, आफ्टर टेंथ हमारी यहाँ एंट्री लेवल पॉलिटेक्निक कोर्सेस है और हमारी टीचिंग प्रैक्टिस स्कूल से मुझे दिख रहा है कि बहुत कम एडमिशन्स हो रहे। सो आपके बच्चे अगर पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं इधर आफ्टर टेंथ, दे कैन ऑलवेज कम इन। एट्थ ड्रॉप आउट्स है, ITI है, आ सकते हैं आफ्टर टेंथ इफ दे गो टू कॉलेज, बहुत सारी ऑप्शंस है, और ITEP तो एक और ऑप्शन है। उन सबको आप थोड़ा मोटिवेट करिए और ये जो मैंने बोला रिश्ता पक्का हुआ आपका और हमारा बीच, ये बात ये होना है कि इट विल बी गिव एंड टेक, हम भी आपसे कुछ सीखेंगे, आप भी हमसे सीखिए, साथ मिलके हमारा जो बच्चे आते हैं आपके पास BEd, DLed, MEd भी इंटर्नशिप या आने वाली कल में ITEP बच्चे, उन सबको अपना बच्चा मानिए और उनको आगे तरक्की करने की जो स्किल्स चाहिए वो आप उनको फरामत करिए। और हमसे जो चाहते हैं आप, अब तो हमारे नंबर्स है आपके पास, अगर कुछ चाहते हैं यू कैन ऑलवेज कम बैक टू अस। थैंक यू सो मच, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। अब मैं प्रोफेसर शाहीन अल्ताफ शेख मैडम, हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग से दरख्वास्त करूँगा कि NAP 2020 के हवाले से चंद बातें कहें। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द प्रिंसिपल्स एंड फैकल्टी एंड स्टूडेंट्स आल्सो। वनजा मैम ने जैसे कहा है कि यहाँ पे हमारे पास जो जो कोर्सेज ऑफर्ड है, मैं एक और चीज़ यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी कि अगर आप देखेंगे तो फीस स्ट्रक्चर जो है वो हमारा बहुत ही कम है, मतलब 5,000 कुछ फ़ीस है हमारी पर सेमेस्टर फॉर द स्टूडेंट्स। तो हमारे जो गरीब तबके के बच्चे हैं तो उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, और उसके अलावा उनको स्कॉलरशिप्स भी मिलती है। तो ये भी आप उनके जहन में डालिए कि यहाँ पे उनकी जो एजुकेशन है वो आगे बढ़ाई जा सकती है और बहुत ही कम दामों में बढ़ाई जा सकती है, मतलब ज़्यादा उनके ऊपर फाइनेंशियल बर्डन नहीं आएगा। तो ये आप प्लीज़ अपने स्टूडेंट्स से बताइएगा। मेरा जो टॉपिक है यहाँ पर NEP 2020 है, जैसे कि आपको पता है 29 जुलाई 2020 को NEP 2020 जो है हमारे देश में लागू हुआ था या शुरू लॉन्च किया गया था, और उसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं, बट मैं जो पॉइंट्स यहाँ पे कवर करूँगी वो ज़्यादातर सिर्फ स्कूल एजुकेशन के तहत जो पॉइंट्स हैं, कुछ पॉइंट्स जो है वो ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, सिद्दीकी सर ने कुछ बोला है, वनजा मैम ने कुछ बोला है, तो उसको हम जल्दी जल्दी कम्प्लीट करके आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड
जी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अगर देखा जाए तो एक बहुत ही बेहतरीन विजन है हमारे एजुकेशनल सिस्टम के लिए. 1986 की पॉलिसी के बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो अमल में आई, ऑलमोस्ट मैं कह सकती हूँ कि 36 ईयर्स के बाद जो है हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है. तो इसमें बहुत सारी खूबियाँ हैं और आगे देखना है कि ये खूबियाँ कहाँ तक हमारी जो है वो एक्चुअल में अमल में कहाँ तक ये कायम रहती हैं, तो ये हमको देखना है. बट फिर भी एक चीज़ मैं यहाँ पे कहूँगी कि NEP 2020 के जो ज़्यादातर जो टारगेट्स हैं वो सारे 2030 तक है. 2030 तक हमको ये सारी चीज़ें जो है वो अचीव करनी है. मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा लंबा टाइम स्पैन नहीं दिया है, क्योंकि ये जो NEP पॉलिसी है ये एक्शन में बिलीव करती है, सिर्फ वर्ड्स में नहीं. ठीक है, तो इसलिए कम टाइम दिया है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करे. और अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट इसके ऊपर मुसलसल काम कर रही है कि ये सारी चीज़ें जो है वो जल्द अज़ जल्द इम्प्लीमेंट हो जाए. आई थिंक 1986 की पॉलिसी के बाद 1992 में प्रोग्राम ऑफ एक्शन आया, उसके बाद उस पर जो है अमल किया जाने लगा. और फिर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो अमल में नहीं आई, बट NEP 2020 में बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑलरेडी अमल में आ चुकी है. अभी सिर्फ 4 साल हुए हैं पर फिर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ऑलरेडी अमल में आ चुकी है, जो जिसकी तजवीज़ जो है वो NEP 2020 में पेश की गई थी. तो ये एक विज़न है ट्रांसफॉर्मेशन का. यहाँ पर हमें पूरा एजुकेशन सिस्टम जो है वो ट्रांसफॉर्म करना है, बदलना है, तब्दील करना है और इसको ग्लोबल लेवल पे लेके जाना है. तो यही मेन विज़न है NEP 2020 का. और यहाँ पर ज़्यादा फोकस जो है वो इंक्लूसिविटी पे है, क्वालिटी पे है और इनोवेशन पे है. तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमारे NEP 2020 की पॉलिसी में शामिल है. नेक्स्ट, अगर हम देखें तो यहाँ पे NEP 2020 में स्कूल एजुकेशन के ताल्लुक से जो भी तजावीज़ पेश की गई है वो सारी ये कहती है कि किसी कोई भी बच्चा जो है वो पीछे छूटना नहीं चाहिए. नो चाइल्ड विल बी लेफ्ट बिहाइंड. तो यहाँ पर NEP 2020 का फोकस ही यही है कि कोई बच्चा पीछे ना छूटे. इसलिए जो एजुकेशन लेवल है वो 3 साल की उम्र से 18 साल की उम्र तक हर बच्चे के लिए कंपलसरी किया जा रहा है. ठीक है, और ये सारे जो है इम्प्लीमेंटेशन जो है वो अब अमल में आ रहे हैं. बहुत सारे स्कूल्स में अडॉप्ट हो चुके हैं. तेलंगाना में नहीं हुआ है पर दूसरे स्टेट्स में यहाँ पे अडॉप्शन जो है वो शुरू हो गया है इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर का. तो जैसे कि मैम ने पहले भी कहा गया है 5+3+3+4, तो ये है हमारा स्कूल एजुकेशन का स्ट्रक्चर. और यहाँ पर एक अहम चीज़ है कि 3 साल से 6 साल की उम्र के जो बच्चे हैं तो 3 साल का जो फाउंडेशनल कोर्स जिसको हम कहते हैं, 5 साल का फाउंडेशनल कोर्स है, पर 3 साल जो पहले निग्लेक्ट होते थे उनको NEP 2020 में शामिल किया गया है. तो 3 साल से 6 साल के बच्चे पहले स्कूल एजुकेशन में शामिल नहीं थे पर अब जो है NEP 2020 के तहत ये सारे जो है वो स्कूल एजुकेशन में शामिल हैं. नेक्स्ट, और एक और जो तजवीज़ यहाँ पे पेश की गई है NEP 2020 का, हम कह सकते हैं कि इसका टारगेट है कि 3.22 करोड़ आउट ऑफ स्कूल जो बच्चे हैं वो सारे जो है वो स्कूलिंग सिस्टम में शामिल हो. ये NEP 2020 का टारगेट है और इसीलिए मुद्दत जो है वो 6 साल की उम्र के बजाय 3 साल की उम्र से शुरू हो रही है. और यहाँ पे बहुत बड़ा रोल जो है वो आंगनवाड़ीज़ और प्री प्राइमरी स्कूल्स वगैरह जो है वो प्ले करने वाले हैं इन सारे स्टूडेंट्स को एजुकेशन देने में. और ये सारे जो स्कूल्स हैं वो शायद आगे जाके कन्वर्ट हो जाएगी गवर्नमेंट स्कूल्स में या गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में. तो ये भी एक तजवीज़ जो है वो NEP 2020 की है. और टारगेट जैसे कि मैंने कहा है 2030 है, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है. देखें कहाँ तक अचीव होता है. 2030 बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, 5-6 साल बाद ही है. तो हम देख लेंगे कि टारगेट अचीव हो रही है नहीं. फिर भी अगर हम जैसे कि हम कहते हैं वी एम फॉर द स्टार्स वील स्टॉप समवेयर इन नियर द स्काई वॉट एवर, है ना. तो अगर हम स्टार्स की तमन्ना करें तभी हमको कुछ ना कुछ तो हासिल हो ही जाएगा. भले ही तारे ना मिले बट कुछ तो हासिल होता ही है. तो कुछ तो मकाम पर पहुंचेंगे. तो यहाँ पर ऑफ कोर्स थोड़े हाई है एम्बिशंस बट फिर भी हम उम्मीद करते हैं कि ये जो है वो पूरे हो जाएंगे.
तो जैसे कि एनईपी 2020 का स्ट्रक्चर आई थिंक विल स्किप दिस क्योंकि ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं. यहाँ पर सिर्फ पब्लिक स्कूल्स नहीं बल्कि प्राइवेट स्कूल्स को भी ये इजाज़त दी जाएगी या व्हाट यू कॉल इट रिकॉग्निशन दी जाएगी कि वो ये एजुकेशन जो है वो फराहम कर सके. और यहाँ पे मल्टीपल एंट्री एंड एग्ज़िट, मतलब यहाँ पर ऐसे नहीं है कि बच्चे ने अगर बीच में स्कूल छोड़ दिया तो उसको वापस से एडमिशन नहीं दिया जाएगा. अगर वो चाहे तो एडमिशन ले सकता है और अपनी तालीम जो है वो मुकम्मल कर सकता है. तो मल्टीपल एंट्री एग्ज़िट ऑप्शंस सिर्फ हायर एजुकेशन नहीं बल्कि स्कूल एजुकेशन में भी ये तजवीज़ जो है वो रखी गई है. और 3.22 करोड़ आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन को स्कूल में शामिल करना ये भी एनईपी 2020 का मकसद है. एनईपी 2020 में और भी बहुत सारी चीज़ें जो स्कूल एजुकेशन के ताल्लुक से कही गई है वो है कि स्पेशल एजुकेशन जोन्स बनाए जाएंगे, फिर एक जेंडर इंक्लूजन फंड बनाया जाएगा ताकि जो लड़कियां तालीम से महरूम रह रही हैं या उनको तालीम के लिए नहीं भेजा जाता है तो उनके लिए कुछ इंसेंटिव्स प्रोवाइड करके उनको भी तालीम में या एजुकेशनल सिस्टम में शामिल किया जाए. ठीक है. और ड्रॉप आउट्स जो है वो यहाँ पे रिड्यूस करने की भी बात जो है वो एनईपी 2020 ने कही है, स्पेशली सोशली और इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज ग्रुप्स के ड्रॉप आउट्स को यहाँ पे हम स्कूल एजुकेशन में शामिल करेंगे और उनको फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया जाएगा. जी, एनईपी 2020 स्कूल एजुकेशन के ताल्लुक से एक और चीज़ कह रही है कि रोट लर्निंग से हटाकर या हमको अब स्टूडेंट्स को रोट लर्निंग से हटाकर दूसरे तरह के लर्निंग तक ले जाना है, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग पर भी ले जाना है. तो सारे जो टेक्स्ट बुक्स हैं वो भी रीफ्रेम होंगे ताकि वो एक्टिविटी बेस्ड हो जाए. अभी भी काफ़ी हद तक एक्टिविटी बेस्ड टेक्स्ट बुक्स हैं बट उसके ऊपर और ज़्यादा काम किया जाएगा और एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा. उसके अलावा एक्सपीरियंशियल लर्निंग जहाँ पर वो अपने एक्सपीरियंसेस से सीखें ये भी इम्पॉर्टेंट है और इसकी ट्रेनिंग हम हमारे बीएड के स्टूडेंट्स को भी दे रहे हैं ताकि वो भी एक्सपीरियंशियल लर्निंग के जो मेथड्स है उसका इस्तेमाल उनके टीचिंग प्रैक्टिस के दौरान ज़रूर करें. ठीक है. और स्टूडेंट सेंट्रिक मॉडल ऑफ एजुकेशन जिसकी ट्रेनिंग अगेन हम हमारे बच्चों को दे रहे हैं ताकि वो उसी मेथड से वहाँ पे पढ़ाएं. एक और चीज़ जो इम्पॉर्टेंट एनईपी 2020 ने कहा है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनमें हमको कौन सी चीज़ें डेवलप करनी है. तो जो भी एजुकेशन है वो होना चाहिए हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स या कॉग्निटिव स्किल्स को बढ़ाना चाहिए, 21st सेंचुरी स्किल्स को बढ़ाना चाहिए और मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल स्किल्स को भी बढ़ाना चाहिए और क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स को भी यहाँ पर बढ़ाना चाहिए. तो इन चीज़ों पर ज़्यादा जो है वो जोर दिया गया है. और एक चीज़ जो एनईपी 2020 ने बहुत ज़्यादा जोर दिया है वो है कि समेटिव असेसमेंट्स या फाइनल एग्जामिनेशंस से हटाकर हमको फॉर्मेटिव असेसमेंट्स पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए ताकि जो भी कमियां रह रही है स्टूडेंट्स में अपनी तालीम के को लेकर वो सारी चीज़ें वो जो कमियां हैं वो पूरी हो जाए और कोई वैक्यूम या लैक्यूना या कोई मतलब कमी ना रहे उनकी तालीम में. तो फॉर्मेटिव असेसमेंट पे ज़्यादा जोर दिया गया है इसलिए जो 10th स्टैंडर्ड का एग्ज़ाम है उसको यहाँ पे क्या कहते हैं उसको क्या करेंगे उसको हाँ उसको डाइल्यूट कर रहे हैं, उसका इम्पोर्टेंस जो है वो यहाँ पे कम कर रहे हैं. ठीक है. तो 10th स्टैंडर्ड के एग्ज़ाम्स जैसे कि अब है कि 10th स्टैंडर्ड के एग्ज़ाम मतलब बच्चे पूरी साल मेहनत करते हैं तो ये जो है डाइल्यूशन ऑफ 10th स्टैंडर्ड एग्ज़ाम जो है वो एनईपी 2020 ने ये तजवीज़ जो है वो पेश की है. और 12th स्टैंडर्ड का भी एग्ज़ाम फॉर्मेटिव असेसमेंट पे ज़्यादा जोर दिया जाएगा, समेटिव असेसमेंट पे ज़्यादा जोर नहीं दिया जाएगा. तो ये एनईपी 2020 के कुछ पॉइंट्स हैं जो स्कूल एजुकेशन के ताल्लुक से हैं. मल्टीपल असेसमेंट जैसे कि मैंने कहा फॉर्मेटिव असेसमेंट पे ज़्यादा जोर दिया जाएगा. आई थिंक नेक्स्ट ये पॉइंट्स हमने कवर कर लिए हैं. और इसके
ताल्लुक से. अब नेचुरली जब स्कूल एजुकेशन में तब्दीलियां आएंगी तो टीचर एजुकेशन में भी तब्दीलियां आनी ज़रूरी है. और हम ऑलरेडी आईटेप कोर्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, पर यहाँ पर ये भी कहा गया है कि 2030 तक हम कोशिश करेंगे कि जो टीचर्स हैं वो प्रोफेशनली एजुकेटेड हो और सर्टिफाइड हो इन नए तरीकों में, फॉर्मेटिव असेसमेंट्स में, डेवलपमेंट ऑफ स्किल्स में और न्यू मेथडोलॉजीज़ में. ये तीनों चीज़ें जो है हम कोशिश करेंगे कि हमारे टीचर्स में भी डेवलप हो. ठीक है, तो फाइनली हम यही कहेंगे कि NEP 2020 का मेजर फोकस है कि क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना, और इसमें आप और हम और हमारे स्टूडेंट्स सब मिलकर अगर कोशिश करें तो हम ये क्वालिटी एजुकेशन जो है वो हासिल कर सकते हैं. शुक्रिया. बहुत बहुत शुक्रिया मैडम. प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं डॉक्टर नजमा बेगम, एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग से दरख्वास्त करूँगा कि मुख्तसरन एमएड इंटर्नशिप के हवाले से बात करें. माइक. अस्सलाम वालेकुम. यहाँ पे मैं आज थोड़ा फोकस करना चाहूँगी. हमारे पास जो एमएड कोर्स चलता है, जो तलबा आपके पास टीचिंग प्रैक्टिस के लिए आते हैं, ये 4 वीक्स के लिए आते हैं यहाँ पे. तो यहाँ पे मेन उनका मकसद रहता है कि उनको किस तरह से ट्रेनिंग दिया जाए, एज ए टीचर एजुकेटर किस तरह से बना जाए. उनका मकसद ये नहीं कि क्लासरूम में पढ़ाना है, बल्कि आपके एक्सपीरियंस से सीखना है. आपने किस तरह से करिकुलम को ट्रांसैक्ट करते हैं, किस तरह से आप करिकुलम को इम्प्लीमेंट करते हैं क्लासरूम में, या ई लर्निंग को किस तरह से डेवलप कर सकते हैं, या ICT इंटीग्रेटेड लेसन्स को किस तरह से आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, ये चीज़ सीखने के लिए हमारे एमएड के स्टूडेंट्स स्कूल्स को आते हैं. तो यहाँ पे हम ये कोशिश करते हैं कि बच्चे करिकुलम ट्रांसैक्शन किस तरह से हो, उनका स्कूल का ऑब्जर्वेशन किस तरह से हो, और असेसमेंट स्टडीज़ किस तरह से हो, एक स्कूल में क्या खूबियाँ हैं और क्या खामियां हैं इसकी जानकारी किस तरह से लें, और माइक्रो टीचिंग या माइक्रो प्लानिंग किस तरह से करते हैं वो, उसके बारे में भी जानकारी लेने के लिए टीचर्स हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो आते हैं. तो उनका मेन मकसद रहता है कि स्कूल को अच्छी तरह से ओवरऑल समझे, और जो BEd के ट्रेनिस वहाँ पे आते हैं उनकी भी रहबरी करें और उनके लेसन प्लान्स या ओवरऑल को चेक करें. तो ये एक मुख्तसर सा प्रोग्राम है जो 3rd सेमेस्टर के बच्चे आते हैं. और इनके साथ साथ ये लोग रिसर्च वर्क के लिए भी स्कूल्स को आते हैं. इनका रिसर्च वर्क में ये लोग डाटा कलेक्शन करने के लिए स्कूल्स को आते हैं, जहाँ पे उनकी तहकीक के लिए वो मवाद इकट्ठा करते हैं. तो ये 2 प्रोग्राम से जो एमएड के स्टूडेंट्स जो स्कूल्स को विज़िट करते हैं और आपसे रहबरी की कोशिश करते हैं. तो आप इंशाल्लाह उनको रहबरी करिए उनके ट्रांसैक्शन करने में और लेसन प्लानिंग को अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करने में. शुक्रिया. और यहाँ पे ज़्यादातर जो कोर्सेस हैं उनके 2 स्पेशलाइजेशंस हैं, एक एलिमेंट्री एमएड है और एलिमेंट्री सेकेंडरी है. एलिमेंट्री एमएड वाले स्टूडेंट्स एलिमेंट्री स्कूल को किस तरह से बेहतर अंदाज में चला सकते हैं इसके बारे में जानकारी हासिल कर, और एमएड सेकेंडरी वाले स्टूडेंट्स ये सेकेंडरी स्कूल को मुनज्जम तरीके से किस तरह से चलाना चाहिए इसके बारे में उनका करिकुलम वर्क रहता है. जी शुक्रिया. नौशाद सर से दरख्वास्त है कि वो BEd इंटर्नशिप के हवाले से अपनी बात करें. डॉक्टर नौशाद हुसैन सर, एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग. रिस्पेक्टेड डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, हेड डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, माई कलीग्स, स्पेशल इन्वाइटीज फ्रॉम ऑल द स्कूल्स प्रिंसिपल्स एंड रिसर्च स्कॉलर्स एंड माई डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि मुझे जो जिम्मेदारी दी गई है कि अभी तक हम जो सुन रहे थे कि NEP के अकॉर्डिंग आने वाले टाइम में हमारे BEd के करिकुलम में किस तरह से तब्दीलियाँ आएंगी और उसको जो है हम किस तरह से इम्प्लीमेंट करेंगे, अभी जो हम ये टॉपिक है इसके तहत हम ये जानेंगे कि ख़ास तौर से जो हमारे जो स्कूल्स के प्रिंसिपल्स होते हैं या स्कूल्स के जो टीचर्स होते हैं उनको थोड़ा सा ये मालूम होना चाहिए कि यहाँ का BEd का करिकुलम जो अभी करंट में जो चल रहा है वो कैसा है, उसका क्या स्ट्रक्चर है. तो सबसे पहले तो ये हमें मालूम है कि जो BEd का कोर्स है वो 2 साल का कोर्स है, ये 2014 से चलता हुआ आ रहा है. अब जाहिर सी बात है इसके पहले जब 1 साल का कोर्स था तो उसको 2 साल करने की वजह कुछ रही होगी, और उसकी एक वजह थी क्वालिटी इम्प्रूवमेंट. टीचर्स में
क्वालिटी इम्प्रूवमेंट करने की पहली वजह थी जिसको कि 2 साल का किया। तो 2 साल का जो कोर्स किया गया है इसका मतलब उसके अंदर जो इंटर्नशिप है उसकी भी मियाद को बढ़ाया गया है जो कि 4 जो है सेमेस्टर्स पर मुश्तमिल है। नेक्स्ट, फिर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इस रिकमेंडेशन को यानी 2 साल जो बीएड का कोर्स है और उसकी जो इंटर्नशिप का प्रोग्राम है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयारी करवाता है। तमाम जो प्रोस्पेक्टिव टीचर्स है उनको जो है आपके स्कूल्स में भेजता है। तो उसको जो है 4 मरहलों में हम करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर में नेक्स्ट ये ओवरऑल एक ओवरव्यू दिया गया है कि 4 सेमेस्टर में इसको किस तरह से हम डिवाइड करते हैं। पहले सेमेस्टर में यहाँ पर पीयर टीचिंग होती है और इसका जो क्रेडिट 2 होता है और 50 मार्क्स का होता है। तो यहाँ पर हम पहले से जो प्रोस्पेक्टिव टीचर्स होते हैं उनको स्कूल्स में जाने के लिए पहले से तैयारी करवाते कि कौन कौन सी स्किल्स को वो जो है वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। ख़ास तौर से जो ख़ास स्किल्स होती हैं उनकी यहाँ पर प्रैक्टिस करवाई जाती है, उनका जो है इंटीग्रेशन करवाया जाता है और उसके बाद फिर वो नेक्स्ट सेमेस्टर में उनको स्कूल भेजा जाता है। तो सेकंड सेमेस्टर में जो है ये इंटर्नशिप का प्रोग्राम जो स्कूल इंटर्नशिप के नाम से होता है ये शुरू होता है जो कि 2 हफ्ते के लिए होता है और इसके 50 मार्क्स होते हैं। इसमें ख़ास तौर से इनको 10 लेसन प्लान डिलीवर करना होता है और हर मेथड में जो है वो 5 लेसन प्लान डिलीवर करते हैं हमारे यहाँ के जो ट्रेनीज़ हैं। अच्छा, साथ में क्या होता है कि जब सेकंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स इंटर्नशिप में होते हैं तो उसी दौरान फिर 4th सेमेस्टर, चूँकि हमारे यहाँ जो सेमेस्टर सिस्टम चलता है तो इसमें 1st और 3rd एक साथ से चलता है और 2nd और 4th एक साथ से होता है। तो 2nd और 4th को फिर एक साथ से इंटर्नशिप में भेजा जाता है। कभी कभी इनकी ड्यूरेशन अलग अलग भी हो सकती है। तो 3rd सेमेस्टर में फिर जो है ये इंटर्नशिप का थोड़ा वक्फा जो है थोड़ा सा तवील होता है, 8 हफ्ते का होता है और जिसके अंदर जो है इनको 20 लेसन प्लान पढ़ाना होते हैं। यानी दोनों मेथड में 10-10 लेसन प्लान उनको लेना होते हैं। जो भी यहाँ पर तरीक़े तदरीस बताया जाता है उसके अकॉर्डिंग वो लोग वहाँ पर लेसन लेते हैं। इसके बाद फिर जब फाइनल सेमेस्टर 4th सेमेस्टर होता है तो यहाँ पर भी 8 सेमेस्टर की इनको जो है इंटर्नशिप होती है। अच्छा, इंटर्नशिप के साथ साथ इनको कुछ और रिकॉर्ड्स भी बनाना होते हैं, जैसा कि यहाँ पर ऑब्जर्वेशन इनको करना होता है, फिर को करिकुलर एक्टिविटीज़ में इनको पार्टिसिपेट करना होता है, प्लानिंग करना होती है, फिर स्टूडेंट्स का पोर्टफोलियो तैयार करना होता है और फाइनल सेमेस्टर में भी 10 लेसन इनको पढ़ाना होते हैं। यानी हर मेथड में 5-5 लेसन इनको पढ़ाना होते हैं और साथ में फिर इनको कुछ और रिकॉर्ड्स भी तैयार करना होते हैं, जैसे एक्शन रिसर्च का रिकॉर्ड बनाना है या फिर कम्युनिटी स्टडी का करना है या फिर इंटर्नशिप की डायरी मेंटेन करना है और लास्ट में फिर इनका फाइनल लेसन होता है। तो इस तरीके से ये 4 सेमेस्टर में इनको इंटर्नशिप करना होती है। असल वजह सिर्फ यही है कि जो आप लोगों को यहाँ पर जहमत दी गई है कि इस तरह से वाकफियत हो जाए कि क्या यहाँ पर स्ट्रक्चर क्या चलता है इंटर्नशिप में और किस तरह से हम आपका ताउन ले सकते हैं और एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। तो इन्हीं चंद बातों के साथ मैं रुख्सत चाहूँगा। शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया सर। डॉक्टर रफ़ी मोहम्मद सर, एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग से दरख्वास्त है कि डीएलएड इंटर्नशिप के बारे में ओरिएंट करें। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, जब हमारे स्टूडेंट्स डीएलएड, बीएड और एमएड के आते हैं तो उनको हम कहते हैं कि स्कूल इंटर्नशिप और प्रैक्टिस टीचिंग। बट जब आप शायद पढ़े हैं उस टाइम पे वो कहा जाता था कि टीपी, टीचिंग प्रैक्टिस में जा रहे हैं। तो नामेनक्लेचर जब चेंज हुआ है, ये नामेनक्लेचर चेंज के पीछे भी रीजंस है, उसके पीछे नेक्स्ट स्लाइड। स्कूल इंटर्नशिप को NCTE कैसे देखती हैं, ये एक छोटा सा खाका है। NCTE ये कहती है कि टीचर को, एक अच्छे टीचर को बनाने का जिम्मेदारी किसकी है। तो उन्होंने ऊपर नेक्स्ट स्लाइड में एक अच्छे टीचर का प्रिपरेशन का जो जिम्मेदारी है ये जॉइंट रिस्पांसिबिलिटी है। NCTE खुद अपना रिस्पांसिबिलिटी लेते हुए स्टेट एजुकेशन डिपार्टमेंट्स, टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन यानी कि हम जैसे डिपार्टमेंट्स हैं और साथ में स्कूल्स को ही जोड़े हैं। और NCTE ये कहता है कि इंटर्नशिप को स्कूल के लिए या टीचर एजुकेशन प्रोग्राम के लिए एक लैब है और इंटर्न टीचर्स को फुल टाइम टीचर के जैसे काम करना है। और NCTE ये उम्मीद नहीं कर रही हैं कि सारे टीचर्स जो स्कूल में हैं वो मेंटर्स बने, नहीं। वो कहते हैं कि कॉम्पिटेंट और विलिंग
वो जो कॉम्पिटेंट है और जो विलिंग है उन्हीं लोगों को मेंटर्स बनाइए जो हमारे स्टूडेंट जब आपके पास आते हैं। ज़रूरी नहीं कि सारे टीचर्स इसके ज़िम्मेदारी लें, मगर ये प्रोग्राम जो मेंटरशिप, ये 2018 में जब स्कूल इंटर्नशिप के गाइडलाइंस और फ्रेमवर्क एनसीटीई ने दिया है, ये जो स्कूल मेंटरिंग कॉन्सेप्ट को लाया है, यही कॉन्सेप्ट अभी बदल के NEP 2020 में नेशनल मिशन ऑन मेंटरिंग के बदले में शक्ल दूसरा लिया है और अभी वो पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है और उसके अंदर 60 लोगों को सेलेक्ट किया है और इसमें वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि 60 में से 40 लोग टीचर ही है। मतलब इससे क्लियर ये होता है कि सिर्फ आप जैसे टीचर्स जो स्कूल में पढ़ाते हैं, आपके बिना टीचर एजुकेशन प्रोग्राम सक्सेसफुल होना मुमकिन नहीं है। क्या सिर्फ टीचर्स एक ही का रिस्पांसिबिलिटी है? नहीं। नेक्स्ट स्लाइड। NCTE ने दोनों के जिम्मेदारियां बता दी हैं, ये हमारे जिम्मेदारियां हैं जो डिपार्टमेंट के। क्या है हमारे जिम्मेदारियां? कि ऑर्गेनाइज ओरिएंटेशन कम कंसल्टेशन मीटिंग्स विद स्कूल प्रिंसिपल्स एंड मेंटर टीचर्स, उसके बाद सप्लीमेंट्री मटेरियल अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसको डेवलप करना है, फिर रेगुलर मीटिंग्स करें टीचर्स के साथ, प्रिंसिपल्स के साथ, साथ साथ में रेगुलर फीडबैक दें बच्चों के साथ ताकि ये कनेक्शन लगातार कंटिन्यू रहे। फिर जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको, इम्प्लीमेंटेशन को मॉनिटर करना है कि वो इम्प्लीमेंटेशन वाकई में हो रहा है या करिकुलम सिर्फ पेपर पे है। लास्ट में क्या है, कोलाबोरेशन में बच्चों को असेस करना है। देखिए हम इस चीज़ को ऑलरेडी हम फॉलो कर रहे हैं, जैसे हमारे पास फाइनल TP होता है, हम आप टीचर में से ही किसी को हम एक्सटर्नल टीचर बना रहे हैं क्योंकि ये एक मैंडेट है NCTE के तरफ से, जो प्रैक्टिस टीचर्स है वो ही, उन्होंने ही देखा है उनके परफॉर्मेंस, तो वो ही बेटर जज कर सकते हैं। नेक्स्ट लाइन। अब आपसे क्या उम्मीद है, आपसे क्या उम्मीद है कि आपके उसमें जो वेल क्वालिफाइड और मोटिवेटेड टीचर्स हैं जो रहनुमाई कर सकते हैं बच्चों को, ऐसे टीचर्स को आइडेंटिफाई करिए और उनको एज ए मेंटर बनाइए जब हमारे स्टूडेंट्स वहाँ पे आते हैं। और कुछ स्कूलों में ये हो रहा है कि बच्चों को हमारे लैब्स में नहीं जाना है, लाइब्रेरी में नहीं जाना है, आप सिर्फ बैठना है, पढ़ना है। प्लीज़ उनको भी उसका एक्सेस दीजिए, अगर आपके पास बहुत अच्छा लैब है उनको साथ में लैब में लेके जाइए, लाइब्रेरी के किताबों को पढ़ने का मौका दीजिए, उनको एज ए फुल टाइम टीचर्स वहाँ पे काम करने का मौका दीजिए और बच्चों के साथ ये सारे एक्टिविटीज़ में शामिल करवाइए उनको, असेंबली से लेके लास्ट में जो कल्चरल एक्टिविटीज़ होते हैं, PTA होता है और गेम्स, इंटर हाउस कॉम्पिटिशन, सब में उनको शामिल कीजिए, उनको इंटर्न्स को फुल टाइम टीचर के जैसे मान लीजिए। फिर आप ये असेसमेंट में ऑलरेडी कर रहे हैं और लास्ट में ये है कि एड्रेस प्रॉम्प्टली द प्रॉब्लम्स एंड डिफ़िकल्टीज ऑफ स्टूडेंट टीचर्स। हमारे स्टूडेंट्स जब आते हैं आपके पास तो प्रॉब्लम्स भी साथ में लेके आते हैं, तो आपकी रहनुमाई की ज़रूरत है। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम है, नेक्स्ट स्लाइड। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन एक कोर्स जिसने आज के NEP में जो स्ट्रक्चर है 5+3+3+4 में दो कोर्सेज के इक्वल है। अगर नया स्ट्रक्चर में आप देखेंगे मिडिल और प्रिपरेटरी जो 1st से लेकर 8वीं क्लास तक को कवर करते हैं, उतना करिकुलम का ट्रेनिंग सिर्फ DLED एक कोर्स में कवर होता है। हमारे जो DLED का प्रोग्राम जो 2014 में इसका नामनक्लेचर चेंज हुआ है, इससे पहले हम कहते थे DED करते थे, TTC बोलते थे, अभी हम इसको कह रहे हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। DED जब था तो वो 2 साल का कोर्स था, बट उसका दायरा सिर्फ 1 से 5 क्लास तक पढ़ाना था। बट डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का जिम्मेदारी या उसकी ट्रेनिंग इस लेवल तक है कि 1 से लेकर 8वीं क्लास तक है। इसका मतलब यह है कि यही कॉन्सेप्ट है जो अभी NEP में जो प्रिपरेटरी और मिडिल स्टेजेस के लिए हैं, यानी कि 1 to 5th तक इसको हम कहते थे कि लोअर एलिमेंट्री और 6th, 7th, 8th को कहते हैं अपर एलिमेंट्री, इसी का नामनक्लेचर। तो हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं इनको दोनों तरीके के मेथड्स में हम ट्रेनिंग देते हैं। 1 to 5th में हम 4 जो सब्जेक्ट्स हैं कंपलसरी, उर्दू, अंग्रेज़ी, रियाजी और EVS, इसमें होते हैं। और 5th, 6th, 7th क्लास में वो अपना इलेक्टिव लेते हैं और सेकेंडरी लेवल का टीचर के लेवल में वो ट्रेन होते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। इसीलिए हमारा सिलेबस बहुत हेवी भी है और वास्ट भी है। नेक्स्ट स्लाइड।
तो NCT ने ये भी कहा कि आपके हमारे सब कुछ क्रेडिट में होता है, तो एक हफ्ते में जो फील्ड में काम करते हैं प्रैक्टिकम उसको एक क्रेडिट कहा जाता है। और NCT ने कहा कि आपको 20 क्रेडिट यानी कि 25% मार्क्स आपके होना है फील्ड से। इससे पहले 50% होता था, वो 25% हुआ है। और वो 25% इसका मतलब है 500 मार्क या 20 क्रेडिट। वो 20 क्रेडिट इस तरह से हैं, जो स्कूल और क्लास ऑब्जर्वेशन के लिए 2 क्रेडिट यानी कि 2 हफ्ते वो काम में करेंगे। फिर सेकंड सेमेस्टर में वो माइक्रो टीचिंग और रिफ्लेक्टिव टीचिंग करेंगे, उसके प्रैक्टिस करेंगे, TLM प्रिपरेशन सीखेंगे, वो हमारे डिपार्टमेंट लेवल में हो जाएगा, इसके लिए वो नहीं आएंगे। और स्कूल इंटर्नशिप और टीचिंग प्रैक्टिस 1, स्कूल इंटर्नशिप और टीचिंग प्रैक्टिस 2। हाँ, यहाँ पे एक डाउट जनरली आता है कि फर्स्ट सेमेस्टर में इसको SIPT क्यों नहीं कहा गया। तो नेक्स्ट स्लाइड चाहिए मैम। स्कूल फर्स्ट सेमेस्टर में जो स्कूल और क्लास ऑब्जर्वेशन का इनका काम है, तो इसके लिए 2 हफ्ते दिए हैं, मगर इसके अंदर हमारा उम्मीद ये नहीं है कि बच्चे आके वहाँ पे बच्चों को पढ़ाए। हमारा उम्मीद सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो स्कूल का समझे, स्कूल का प्रोफाइल बनाए, और सेकंड पार्ट में वो अपना ऑब्जर्वेशन लेसन ले। किन के लेंगे? जो आप पढ़ाएंगे, आप बच्चों को हमारे अलो कीजिए, आप जैसे पढ़ाते हैं वो आपको देखेंगे, आपके टीचिंग को देखेंगे, आपके लेसन प्लान्स को देखेंगे, या आपके TLM को देखेंगे, आप कैसे बच्चों को संभाल रहे हैं उसको देखेंगे। सिर्फ ऑब्जर्वेशन ही है, क्योंकि ये बच्चे अब टीचिंग में नहीं हैं, इसलिए हम इसको स्कूल इंटर्नशिप और टीचिंग प्रैक्टिस नहीं कहते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। ये हम यहाँ पे जो ट्रेन 2 हफ्ते में, फिर 1 हफ्ता माइक्रो टीचिंग स्किल्स और 2 हफ्ता में रिफ्लेक्टिव टीचिंग के स्किल्स पढ़ाते हैं, और TLM कैसे बनाना है उसको सिखाते हैं। नेक्स्ट, ये टाइम पे ज़्यादातर वक्त आपके पास रहेंगे। 12 हफ्ते जो स्टूडेंट्स रहना है, ये सबसे ज़्यादा लेंथी है। ये थर्ड सेमेस्टर में सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी स्कूल्स में या अपर प्राइमरी स्कूल्स में हमारे स्टूडेंट्स आते हैं, खास तौर पे 1 to 5th class को पढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे 4 मेथड्स हैं, 4 मेथड्स के वो लेसन प्लान लिखते हैं। हम यहाँ पे उनको जनरल हेबर्शियन मेथड में भी लेसन प्लान सिखा रहे हैं, और कंस्ट्रक्टिविस्ट लेसन प्लान्स भी सिखा रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट के लेसन प्लान्स को और टेक्स्ट बुक्स के अलाइनमेंट के साथ हम एकेडमिक स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हुए इनको पढ़ा रहे हैं। अगर किसी स्टूडेंट्स का नहीं है, तो प्लीज़ आप यहाँ पे आपकी तजुर्बा और आपकी गाइडेंस हमें ज़रूरत होती है। आप लेसन प्लान्स देखिए, अगर कुछ करेक्शंस की ज़रूरत है तो हमें बताइए। और इसमें साथ साथ में जो हम कहते थे कि स्कॉलास्टिक अचीवमेंट टेस्ट है, स्कॉलास्टिक अचीवमेंट टेस्ट का नाम अभी असेसमेंट रिकॉर्ड बन गया, क्योंकि अभी इवैल्यूएशन का कॉन्सेप्ट असेसमेंट में तब्दीली हुआ है, फॉर्मेटिव असेसमेंट को ज़्यादा तौर दे रहे हैं। ये सारे रिफॉर्म्स जो हम NEP 2020 में अभी बात कर रहे हैं, ये सारे 2014 से शुरू हो गए, ठीक है। और इसके बाद में फाइनल लेसन होगा, जो आपके स्कूल में आप ही एज एन एग्जामिनर हो के हुए आ रहे हैं। हमारे फैकल्टी इंटरनल होंगे और आप एक्सटर्नल मेंबर बन के इवैल्यूएट कर रहे हैं। और इसमें एक इम्पॉर्टेंट है कि स्कूल एक्सपीरियंस प्रोजेक्ट। नेक्स्ट स्लाइड। स्कूल एक्सपीरियंस प्रोजेक्ट में कम्युनिटी से कनेक्ट करने के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है स्कूल बेस्ड कम्युनिटी प्रोजेक्ट। ये 2 एक्टिविटीज़ है, ये 8 हम एक्टिविटीज सजेस्टिव दिए हैं, ये कंपलसरी लिस्ट नहीं है, आप चाहे तो इसमें ऐड भी कर सकते हैं स्कूल के तरफ से भी। तो बच्चों को कॉम्पिटिशन्स कैसे कंडक्ट करना, कोई अवेयरनेस कैंप है तो उसको कैसे कंडक्ट करना, केस स्टडी कैसे देखना, अगर कोई स्टूडेंट है जो बहुत पीछे पड़ गया है, स्लो लर्नर है, उनके केस स्टडीज़ करना। फिर बच्चों के माल न्यूट्रिशन और गर्ल्स के कोई इश्यूज है तो उसको देखना, सैनिटेशन हाइजीन के बारे में, और पेरेंट टीचिंग मीटिंग में इनको शामिल करना और उस मीटिंग को कंडक्ट करवाना, और एक्सटेंशन लेक्चर्स को कैसे कंडक्ट करवाना, और साइंस एग्जीबिशन या साइंस फेयर। ये एक्टिविटीज़ अगर आप हमारे थर्ड सेमिस्टर के DLED स्टूडेंट्स आते हैं, तो आपके स्कूल में इनके मदद से आप एटलीस्ट 2 एक्टिविटीज़ करवाइए, ताकि आपका स्कूल को भी एक नाम आएगा, हमारे बच्चों को भी तजुर्बा मिलेगा। ये इनके एक्टिविटीज़ है। और इसके नेक्स्ट वन, लास्ट वन, ये 4th semester में ये DLED के स्टूडेंट्स हमारे 6th, 7th, 8th पढ़ाने के लिए जाएंगे। इसके लिए हम या अपर प्राइमरी स्कूल में भेजते हैं या सेकेंडरी स्कूल में भेजते हैं, जहाँ पे 8th class पढ़ाएं या 6th, 7th, 8th में। यहाँ पे बच्चों का ये है कि ये एक इलेक्टिव में ही पढ़ेंगे, इनके पास 5 पेपर्स होंगे, उर्दू, अंग्रेज़ी,
मैथमेटिक्स, रियाजी और साइंस और सोशल साइंसेस। अभी ईवीएस नहीं रहेगा, अभी साइंस और सोशल साइंसेस रहेगा। फिर एकेडमिक स्टैंडर्ड्स भी बदलेंगे, उसके हिसाब से उनको ट्रेन किया जाएगा। फिर यहाँ पे सिर्फ 4 हफ्तों के लिए आएंगे, मगर यहाँ पे वो एक तरीके से 6 to 8 पढ़ाने के लिए ये आपके पास आएंगे। तो उम्मीद यही है कि आपकी साथ चाहिए, आपकी रहनुमाई चाहिए, बच्चों को आप साथ दें। एंड थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया सर। अभी तक आप लोगों ने हमको सुना। मेरी तमाम प्रिंसिपल से दरख्वास्त है कि वो अपनी कोई बात कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कोई आपके जो ऑब्जर्वेशन रहे हैं इतने सालों में हमारी टीचिंग प्रैक्टिस के हवाले से, वो उस बातचीत के लिए ये सेशन ओपन है। डीन मैडम एंड HOD मैडम एंड ऑल माय डिग्निटीज हु आर सिटिंग डाइस एंड ऑफ द डाइस, मैं इस मौके पर आप से याद दहानी के तौर पे मैं ये कहना चाहूँगा कि वो तलबा जो टीचिंग प्रैक्टिस यानी इंटर्नशिप के लिए जब जाते हैं वो, तो उनकी खूब प्रैक्टिस से जहाँ वो जिस इदारे में होते हैं वहाँ अगर हो जाती है तो बहुत आसान होता है स्कूल के लिए। लेकिन ऐसे तलबा जो किसी वजह कर यहाँ वो उन चीज़ों से अवेयर नहीं होते हैं, तो यही तालिब इल्म उन इदारों के लिए भी दुश्वारकुन बनते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि वो तालिब इल्म या वो तलबा जो यहाँ इदारे से जब किसी स्कूल में जाते हैं तो उनकी तरबियत एक हद तक यहाँ हो चुकी होती है, लेकिन उसे रीपॉलिश करने के लिए उन इदारों में हम उनको देखते भी हैं और इस बात की कोशिश भी करते हैं कि वो बच्चे जिस अंदाज में वो अपने इदारे में वक्त पर पहुंचते हैं, यही कोशिश और यही पहल हम उनके जो मेंटर होते हैं स्कूल में ये कोशिश करते हैं कि पूरी एक्टिविटी राइट फ्रॉम स्कूल असेंबली से लेकर स्कूल के एंड तक वो होते हैं, तो ये एक मौका होता है उनको जो कुछ वो अपने इदारे में सीखते हैं उसका वो प्रैक्टिकल वहाँ नज़र भी आता है। और ख़ास तौर पर हम असाज़ा इस बात की कोशिश करते हैं कि जितने दिनों तक वो हमारे इदारे में होते हैं वो एक बेहतरीन एक अमली नमूना एक तरह से वहाँ पे उनको देखने को भी मिलता है और प्रैक्टिस करने को भी मिलता है। तो हमारी ये कोशिश होती है कि जितने अवकात वो वहाँ उनके गुजरें वो तमाम पीरियड से तमाम हालात से उनको गुजारा जाता है, ताकि जब कहीं वो असाज़ा बन कर जाएँ तो वो तमाम कैफियत से गुज़र कर जब वो किसी स्कूल में वो जाते हैं तो ज़ाहिर है उन तमाम खूबियों से लैस होकर अपनी उन तमाम खूबियों को सामने रखकर जब वो अपने बच्चों से मिलते हैं तो यकीनन ऐसे तालिबे ऐसे जो होने वाले टीचर होते हैं उनकी पदीराई होती है। मैं इस मौके पर आप तमाम का एक बार शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि हम तमाम प्रिंसिपल्स और जो स्कूल्स के मेंटर्स हैं उनको ये मौका दिया। बहुत शुक्रिया। गुड आफ्टरनून एवरीवन। आई वुड लाइक टू पुट सम इम्पॉर्टेंट आई थिंक इनपुट्स व्हेन यू सेंड योर इंटर्न्स टू द स्कूल्स। व्हाट आई हैव ऑब्जर्व्ड इज दैट मोस्ट ऑफ द इंटर्न्स हु आर कमिंग टू द स्कूल्स दे लैक लाइफ स्किल्स and it is very difficult for them to include in the teaching practice, because most of the school or you can say management, they think that it's a waste of time for the children and the school also, and because of that they are quite reluctant to accept them. And one more thing which I need to, that they also lack subject knowledge. Like when, for example, if they are, we are going to put them for 9th or 8th or 10th standard, we expect them to impart some knowledge to them. So, but they are not able to. So one thing which I think that you need to a little bit more put into that, so that it can be beneficial to the schools also, to the children also, and to the your interns also. They need to be proactive. They need to that they need that willingness to learn, which they are not, it seems. And when you are sending interns, a little bit proper guidelines need to be given to the school management,
and the principals that how they have to assess them, how they have to assist, and how can they be helpful to them. So we also wanted them, we also, because as we, as you know that as according to NEP, according to the guidelines, according to all the, you can say all the policies, we also want to help. But the thing is that they are not so fruitful for the school. So you have to a little bit give training before they come. You have to make them proactive, that attitude-wise, soft skills-wise, life skills-wise, and hard skills also. Thank you, ma'am. Sorry, I didn't introduce because I'm a little bit. I'm Nana Anjum from Sabdariya Girls High School. See, there is always room for improvement, and any criticism, we are ready to take it in the right spirit. Yes, might be there must have been an incident. It can happen, right? And one more thing I just would like to point. ये अभी बहुत कच्चे हैं. अगर वो सब आप जो बोल रहे वो है, तो वो teacher बन गया है. तो that also let's keep in mind. And this, yeah, they want me to. नहीं, because they are also sitting there. The ones who will be coming to you are also sitting there. See, this whole intention was this. हो सकता है some of them there, and we have students coming from all over the country. They are and learners. Yes, learners. They are learners. So if you feel that some more we have to do, definitely we will see what more can we do. Jaisa wo taiyari karke bhejna hai, wo hum log to karte hi hai. Students are students, bacche bacche hi hai. Unless they come into the field, see, we also, when we were students, sab jante hai. लेकिन जो मना किया है ना, उसी को करने को दिल मानता है. सो हो सकता है, क्या करेंगे, कैसा होगा. सो ये नहीं करना, नहीं तो जैसा मैडम आके बोल रही है ना, बाद में हमको भी सुनना पड़ता है. सो बचपना छोड़ दीजिए, हम बच्चों की टीचर्स बन रहे हैं, इसलिए हम भी देखेंगे. यस, वी मिस सफदरिया, आई ऑल्सो अग्री विद दैट, बिकॉज we did have our students, girl students, coming regularly to Safdariya. I have visited the school. So let us see what best we can do. Aap individually, now our numbers are with you. So aap hame boliye, these are the children, you need to be polished. Teesri semester mein jab aayenge, hum vaada karenge, wo log aur achha polish hoke aapke paas aayenge. Okay, ma'am? So no offense taken to what you said. It's a good feedback. I came to know that they are not accepted. So I asked the manager, why are you not accepted? Because they have to learn. When they are coming, they have to learn. So we will. Gave me these reasons. No, no, we will send a good batch to you this time. वो हमारी नाम रोशन करेंगे, आपकी स्कूल की नाम रोशन करेंगे. Yes. मैडम, हमें एक और मदद आपसे चाहिए. कि आप भी हमारी मदद करेंगी उनको पॉलिश करने में, ऑब्वियसली. हमारे भी यही उम्मीद है कि आपके स्कूल में भेजने का मकसद ही ये है कि आप लोग भी उन पे मेहनत करें और उनको पॉलिश करें. हम लोग उन्हें जो हमारी तरफ से जो ट्रेनिंग है वो पूरी मुकम्मल कर लेते हैं, बट एक्चुअल प्रैक्टिस टीचिंग, मतलब जब प्रैक्टिकली वो क्लास में जाते हैं, तब ही उनको पता चलता है कि उनमें क्या कमियाँ हैं. तो आप लोग भी हमारी मदद कीजिए, आपके टीचर्स से भी कहिए कि हमारी मदद करें और उनको पॉलिश करें. ठीक है, जो भी फीडबैक देंगे, हम ये इंश्योर करते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स जो है वो फीडबैक पॉजिटिवली लेंगे और उसका उसको नेगेटिव वे में नहीं लेंगे. And all that, whatever you have given, the guidelines, हाँ हाँ, yeah. ओके ओके, वील सेंड इट अलॉन्ग नेक्स्ट टाइम व्हेन वी सेंड द लेटर, वील सेंड इट अलॉन्ग विद द स्ट्रक्चर ऑफ आर इंटर्नशिप. या ओके, थैंक यू. हाँ, दैट्स अ गुड सजेशन. जी जी जी. मैं मीर मोहम्मद अली, गवर्नमेंट हाई स्कूल यूसुफगुड़ा. 33 साल पहले इस डिपार्टमेंट में इस पेशे से मुंसलिक हुआ हूं, और हमारे स्कूल में 2200 बच्चे हैं. अब जो है सो हमारे पास भी मानो क्या आए. अब जो मैडम बोले, मैं उससे बिल्कुल सहमत हूं. प्रॉब्लम कुछ भी हो,
अब जो आप टोके, वो टोकने की बात इसलिए नहीं है, उनको जो समझ में आया वो बोले, इसलिए बोले कि लैंग्वेज प्रॉब्लम है, तहजीब का भी प्रॉब्लम है, तो उसमें आप लोगों की कोई गलती नहीं है, और मैडम जो बोले वो भी कोई गलत बात नहीं है। थोड़ा मिस गैप ये है कि हमारे स्कूल पे 15 बच्चे आए, 15 बच्चों को हम लोग SA1 का एग्जामिनेशन की ड्यूटी डाले तो सडन उन्होंने उस दिन नहीं आए, 12 बच्चे नहीं आए तो 12 रूम खाली थे। तो ये काम हमारे पास नहीं हो सकता, हम दूसरे वक्त शाकिरा मैडम को और नजमा मैडम को बोला कि हम ये बच्चों को नहीं ले सकते बोल के, वजह यही प्रॉब्लम है। तो अपन प्रॉब्लम दूर करने सॉल्व करने के लिए यहाँ आए, तो बड़े अच्छे एटमॉस्फेयर पे क्या गैप है उसको दूर कर लेते हुए अपन करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है सुना सर, ये भी बात है कि हम लोग आपकी यूसुफगुड़ा स्कूल में भी मिस कर रहे। मैं 2011 से इधर हूँ, स्कूल्स में मैं भी जा रही थी। दीज आर टू स्कूल्स हु हैव रिफ्यूज्ड अस। अभी एक बार हमें दूसरा मौका दीजिए, वक्त बदली है, हमारे बच्चे डेफिनेटली विल ओरिएंट करके भेजेंगे, और उनको ये भी बताएंगे कि हर काम करना है, लेकिन उनकी टेंशन क्या है इतनी दूर से वहाँ तक आ रहे। और दूसरी बात, अगला दिन का 2 लेसन प्लान्स बनाना है, टीचिंग एड्स बनाना है, अगर पूरी लोड वो ले रहे, उनकी प्रॉब्लम वो भी है कि थोड़ा हमें भी स्पेस दीजिए कि हम लोग तैयारी कर ले अगला दिन का। सो दे आर स्टूडेंट्स, वी विल ओरिएंट आवर स्टूडेंट्स ऑल्सो। इंटर्नशिप माने टीचिंग प्रैक्टिस नहीं है, इंटर्नशिप में हर वो काम जो टीचर बनने के बाद करना है वो सब काम सीखना है। वो ओरिएंटेशन भी हम देंगे ज़रूर, हम लोग वी विल सी दैट दिस सॉर्ट ऑफ कंप्लेंट्स हम रिजॉल्व करेंगे, एक दूसरे से रूटेंगे नहीं सर। अब हमारे बच्चों को रोकिए मत, अगर कुछ प्रॉब्लम है हमें बताइए, एक आध बच्चे का प्रॉब्लम है वी विल टेल देम व्हाट टू डू। सो पहली फेज में जो सेकेंड सेमिस्टर में आते हैं, मे बी यू कुड सेंड अ कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट व्हाट यू वांट, उनके हाथ में मत दीजिए, आप एक पोस्ट कर दीजिए हमें, या हमारे ईमेल्स होते हैं, यू जस्ट सेंड अस एन ईमेल। इन बच्चों को और थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा अगला सेमिस्टर के लिए, सो वी विल मेक दैट मीडिया। आप लोग डायरेक्टली उनको कुछ भी मत बोलिए, उनके हाथ में रिपोर्ट भी मत दीजिए, उनका रिपोर्ट जो है जो वो फॉर्म्स लाते वो भरिए, जो हम और आपके बीच में होना है वो हमारी ईमेल्स में भेज दीजिए सर। वी विल डेफिनेटली आइदर द HOD और द डीन, वी विल सेंड यू द ईमेल्स, यू कैन कॉन्टैक्ट अस और द व्हाट्सएप नंबर, सो दैट वी हैव अ टू वे प्रोसेस। हमें भी सीखना है, हमें भी बेहतर होना है, हम शायद वी मे नॉट नो ऑल द ग्राउंड रियलिटीज हैपनिंग इन योर स्कूल, तो वो भी हमें बता दीजिए, वी विल डेफिनेटली मेक अ बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड टेक देम फॉरवर्ड। इसीलिए तो ये पूरी पहल उसी वजह से है कि आप वहाँ हैं हम यहाँ है, बीच में गैप आ जा रहा है और बढ़ता जा रहा है, वो कम नहीं हो रहा है। दे दो। अस्सलाम वालेकुम, मैं गोलकुंडा जी HS मुफीदी निस्वान से आई हूँ वहाँ पर। मैडम ने, शाकिरा मैडम ने बहुत ही कॉपरेट किया है। अभी जस्ट मैडम ने रिमार्क बोला है, तो वो रिमार्क भी नहीं होता है, बच्चों के लिए इम्प्रूवमेंट के लिए होता है। मैं जहाँ तक कि मेरा 24 ईयर्स एक्सपीरियंस हो गया है, 2011 से मैं मौलाना आज़ाद के स्टूडेंट्स ट्रेनिंग के लिए मेरे गोलकुंडा पर आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी मैं ज़रूरत पड़ती है शाकिरा मैडम को बात करती हूँ, मैडम आपके ट्रेनिंग बच्चों के लिए हमारे पास दीजिए, स्पेशली मैं तो 12 बच्चों के लिए बोलती हूँ मैडम के लिए, भेजते हैं दो दो टीम एडजस्ट करके भेजते हैं, तो बच्चे आते हैं। और सिर्फ रीज़न ये होता है कि उन्होंने अदर्स डिस्ट्रिक्ट से रखते हैं मैडम बच्चे, उनका थोड़ा प्रोनाउंशंस डिफरेंट होता है, लेकिन हम बच्चों को समझाते हैं कि बेटे उन लोग ऐसा जो बोलते हैं ना उसको गलत मत समझिए, आपके मेथड फॉलो करिए, सिर्फ जस्ट उन्होंने ट्रेनिंग लेने आ रहे हैं, आपको टोटली टीच करने नहीं आ रहे। कमरे जमात में जो माहौल होता है वो माहौल को बच्चों को सीखना, और टीचर को भी होने वाले टीचर्स जो हैं वो सीखने के लिए हम कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो ट्रेनिंग्स आ रहे हैं बहुत परफेक्ट आते हैं। अब मैं जहाँ तक समझती हूँ यहाँ थोड़े कॉर्पोरेट स्कूल से भी पढ़कर आए हैं टीचर्स, क्वालिफाइड हैं, लेकिन ये जो मशीनरी स्कूल से कॉर्पोरेट से नहीं पढ़ के आते, बिल्कुल लो
तबके से ताल्लुक़ रख के आते हैं और गरीब पेशे से, गरीब माहौल से भी आते हैं लोग, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। उन लोग यहाँ पर रह रहे हैं, बहुत बड़ी बात है, अपना घर दार दो दो साल छोड़कर यहाँ पर आ रहे हैं। मैं उनकी तकलीफ़ को देख रही हूँ, वो बच्चों को देखती हूँ, और इवन मॉर्निंग ब्रेकफास्ट भी करके नहीं आते बच्चे, उनको खाना के लिए वहाँ पर हॉस्टल से लेकर वहाँ आए तक स्कूल पर लेट हो जाते हैं। स्कूल पर लेट होने के बाद प्रिंसिपल्स डांटते हैं, बल्कि वो लोग इतना हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। एक तो उनको लेसन प्लान का रहता है, स्कूल का माहौल अलग मिलता है, उससे बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं मैडम। तो मैं बच्चों को यही करती हूँ कि देखो बेटे, मैं आपकी माँ की जैसी हूँ, आप भी मेरे बेटियों की जैसा है, मेरे भी अल्हम्दुलिल्लाह। बार बार मैं यही मिसाल देती हूँ, अस्मा मे आई राइट, अस्मा मे बी इज़ देयर, हाँ। तो मैं उन लोगों को बोलती हूँ, देखिए मेरे बच्चे ऐसा पढ़े हैं, मेरे बच्चों को भी मैं बीएड कराई, एमएससी कराई, आज यूके में गए हैं, आप भी इस तरह से पढ़िए, आप भी इस तरह काबिल बनिए। फ्री कॉस्ट से मेरी बच्ची गई हैं, आप भी वैसा ही पढ़िए, काबिल होते हैं, बल्कि मैं कॉपरेट करती हूँ मैडम उन लोगों के लिए। मैं इवन खाने का, मैं हमारे रफा टीचर है, हम लोग हमारे घर से टिफ़िन बना के ला के बच्चों को देते हैं मैडम, बच्चे गवाह हैं मैडम यहाँ पर, कोई है भी होंगे, और उनको मैं टी का तक इंतज़ाम करती हूँ, ये इतने बच्चे आते हैं इतनी दूर से, बल्कि इज इट गवाह है मैडम, मैं झूठ नहीं बोल रही, हम लोग हाथ से बना। तो हमारे स्कूल के टीचर्स बोलते, इतना लगाव है आप लोग बच्चों की, इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं, क्यों करते हैं? तो वो भी कुछ सीखने हैं, वो भी अपने बच्चों की तरह है, अपन अब टीचर है, एज ए मदर बन के उनको गाइडिंग कर रहे हैं, तो हम बच्चे जब खाएंगे पीएंगे तो ही पढ़ेंगे, ताकतवर बनेंगे, आगे कुछ सीखने के लिए मिलेगा। ऑब्जर्वर्स भी आते हैं, देखते हैं कि आके उन्हें भी बोलते हैं, अरे टीचर यहाँ का एक माहौल में कोई नया दिखा, बोलते कई टीचर्स आ, सर भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को नेम तो याद नहीं आ रहा, और एक एक सर है, दिस वन सर, यस सर, जब्बार सर, हाँ। तो सर बैठिए, देखिए आप हमारे पास का माहौल, बच्चों को देखिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह टीचर वैसा नहीं है बिल्कुल। गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को आके पहले बच्चे हैंडलिंग कर रहे, बहुत बड़ी बात रहती है। प्राइवेट स्कूल्स, एडेड स्कूल्स, दैट इज़ डिफरेंट होता है, उसके लिए मैं, अगर आपको कुछ तकलीफ़ हुई है तो माफ़ी चाहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे जो सीखने आ रहे हैं, हाँ जस, हाँ, यहाँ से जितने भी जो भी आए हैं टीचर, लाइक लास्ट सीनियर्स स्टूडेंट गए हैं, क्या नाम था रफत उसका, साजिद है, अजमल है, लोग जॉब भी मिल गया है मैडम उन लोग, अल्हम्दुलिल्लाह। वहाँ से बच्चे हमको, नूरी है, आयशा है, कई स्टूडेंट्स है, उन लोग जॉब भी मिल गया, हमको कॉल करके बोलते हैं मैडम हम लोग जॉब भी मिल गया है गवर्नमेंट। बहुत दूर दूर से आते हैं, कोई वेस्ट बंगाल से आते हैं, कलकत्ता से आते हैं, यूपी, बिहार, इतना हमको कुछ सोचे तो ताजुब है कि आके यहाँ पर पढ़ रहे, हम हैदराबाद के बच्चे रह के नहीं पढ़ रहे मैडम, उतनी दूर से आके पढ़ते हैं, हमारे हैदराबाद के बच्चे खाली फिर रहे हैं, उन लोग आके यहाँ पढ़ रहे, हमारे लिए शेमलेस है हैदराबाद में रहने वालों के लिए, हैदराबाद के बच्चों के लिए शेम होता है। मैं यही बोलती, देखिए सीखिए कितनी दूर से उन लोग के माँ बाप को छोड़ के यहाँ आके पढ़ते हैं, उतनी हाँ गरीबी हालात में भी बच्चे पढ़े, बहुत ही काबिल तारीफ है मैडम आप लोगों के लिए, बहुत बहुत जो मेहनत करते हैं आप बच्चों के लिए, बहुत अप्रिशिएट है मैडम इसके लिए, स्पेशली मैं शाकिरा मैडम के लिए बहुत, क्योंकि हमारे पास जो बच्चे सीखने आ रहे बहुत अच्छे आए। शुक्रिया मैम, और बहुत बहुत शुक्रिया इतनी पॉजिटिव फीडबैक का, और अब हमारे बच्चों के ख्याल रखने का, बहुत बहुत शुक्रिया, और जी हमारे बच्चों का ख्याल रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सर आप कुछ और कोई बोलना चाहेगा? जी आई एम डॉक्टर रामकृष्ण फ्रॉम मजीदिया स्कूल, मजीदिया स्कूल। आई वॉन्ट टू शेयर अबाउट NEP फर्स्ट, देन आई विल कम टू the participants and all. So here so many dignitaries and so many personalities, they talked about NEP and about its positive aspects and all. If you go through the NEP between the lines, you are talking about foundational stage. It is of 5 years, am I right? 3 years is of LKG, UKG and something, that 3 years. And first, second classes. So altogether 5 years. Now I have one question to you people.
teacher education institutions. Throughout India, officially, is there any training institution which can give training to ECCE, Early Childhood Care Education? Is there any teacher training institution officially government? So how? And in NEP itself, they mentioned for this ECCE, they clearly stated they will train the existing teachers like Anganwadi teachers. Basically now ECCE is it is under the control of ICDS, Integrated Child Development Scheme. And those teachers are called as Anganwadi teachers. For them, NEP proposes 6 months of certificate course, that too under open distance learning. Make a note of it. Under MOOCs, mass open online courses. Can it give a quality of training? You think of it. You must raise this. And one more question, in DEd or TTC or what you call somebody, so DL, element education. Is there any curriculum? Is there any teaching learning process? Are you giving training to the trainee teachers, especially in first and second classes? About language? About language or numerals? Are you giving any training? Even the teacher trainees also, they are not taking the practical classes in first and second class. How we can expect quality in foundational stage? That's one. And one more also, what I find in this, this is about ECCE. Then after, in NEP, if you search with a torchlight for equality of education, I did not find anywhere equality of education. One way they talk about equality of education, another way they promote private philanthropic participation. Earlier it is called as private public, public private participation. Now public philanthropic, instead of private they added philanthropic. You see, there is a dichotomy of in Indian education system. Very, what you said, so many BA trainees here, I think many people who are coming from the very lower classes or downtrodden, they are coming to government schools. And some other children they are going to. According to UDIS only, madam, UDIS, according to UDIS data, more than 50% children are, now they are in private schools. What I want to say, they are compelled to go private schools. Why there is no mention in NEP? Whereas Kothari Commission in 64 and 66, one thing, madam. So already mentioned. No, one more thing. Almost, you see, this is one more thing. I want to say, Indian Education Commission clearly mentioned, it stated, it proposed a quality proposal, quality recommendation, that is common school system. Common school system, where every child will go to that school. Maybe a child of rickshaw puller or the child of the president. So I did not find this type of recommendations in this. This is one. Okay, there are many things are there. If time is there, we can discuss. Yeah. Okay, I'll stop it. Then afterwards, one more thing, madam. Whenever trainees come to the school, here there is a difference between your teaching plan, your PD plan, and the plan given by SERT. Just you can check it, you can verify it. And one more also, many trainees came to our school also. They have their own lesson plan. And at the same time now, there is a program in high schools, that is Unnati program is going on. According to Unnati program, the period plan is totally different from the period plan proposed by you. The students are coming with your period plan, but actual practice is not like that. Just you coordinate with the SERT people and have that coordination.
And one more proposal I want to put in front of you also. So why the staff or the lecturers of the teacher educational institutions, why they can't deal the class directly so that you people can become the model for your trainees? So this proposal already we kept in front of the Telangana government. I talked to Principal Secretary Burra Venkatesham, and there I discussed elaborately about this. SERT faculty and B.Ed college, D.Ed college faculty, they must teach, they must have field experience so that you can build very qualitative teaching plan. Thank you, sir. I think I'll answer the last question first about the change in lesson plans. We have some specific system. Actually, sir, we are training students for the national context, in the national context. And that's why we cannot stick to one particular state plan. We try to adopt a plan which caters to the national level rather than the state level, because hamara central university hai. So central university ke hisab se jo plan, matlab national level ka jo plan hai, wo follow karte hai. और इनोवेटिव मेथड्स है, जैसे 5E प्लान वगैरह या 7E प्लान है, ये सारी चीज़ें जो है हम इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करते हैं हमारे लेसन प्लान्स में. तो हो सकता है कि डिफरेंस हो. आप एज टीचर्स उनको गाइड कर सकते हैं कि आपके पास कौन से लेसन प्लान्स चल रहे हैं, और उसके हिसाब से एक या दो लेसन्स आप उनसे उस प्लान के ज़रिए भी करवा सकते हैं. बट ऑल्सो एक्सेप्ट आर प्लान्स, बिकॉज यहाँ पर हम लोग नेशनल लेवल के टीचर्स, मतलब यहाँ पे ट्रेनिंग लेकर वो बिहार वगैरह में यूपी में जाकर वो टीचर्स बनते हैं, तो वहाँ का भी उनको आइडिया होना चाहिए कि वो किस तरह से पढ़ाए. तो इसलिए ये डिफरेंस है. हम लोग कोशिश करते हैं कि तेलंगाना स्टेट के जो लेसन प्लान्स है उसको भी हम बच्चों को सिखाएं, बट वी डोंट प्रोपोगेट वन पर्टिकुलर सेट लेसन प्लान फॉर द स्टूडेंट्स. ठीक है. और अकॉर्डिंग टू ECC, जैसे आपने कहा है, DLED के स्टूडेंट्स हैं, बट NEP 2020 ने फाउंडेशनल कोर्स भी प्रपोज किया है, जो हमने लिया नहीं है. आगे हमारा इरादा क्या है कि हम लेंगे फाउंडेशनल कोर्स. जब वो तैयार हो जाएगा या जब वो इम्प्लीमेंट होगा, तब आपका जो प्रॉब्लम है कि तीन साल के बच्चे से लेके 8 साल के बच्चे तक का जो ट्रेनिंग है वो अच्छे से हो पाएगा, यानी वो वहाँ पे सॉल्व होगा सर. या आई थिंक मैडम हैज आंसर्ड योर क्वेश्चन. यस, इफ व्हेन द CCE प्लान एज यू आर कॉलिंग इट, when that was introduced in the state of Telangana, we have taken inputs from that and changed our lesson plan. Puri ki puri jis tarah aapka hai usi ki model mein inko taiyar nahi kar sakte. Dusri baat ye hai, aap keh rahe hai ki corporate and that and this. We would like to proudly say is baar Bihar ki jo BPSC ka board unka selection mein शायद 300 स्टूडेंट्स ऑफ मानू हैदराबाद हैव क्वालिफाइड. सो दे आर फ्रॉम द गवर्नमेंट स्कूल्स, दे आर ट्रेनिंग इन द गवर्नमेंट स्कूल्स, एंड मोस्ट ऑफ देम आर गोइंग बैक टू गवर्नमेंट स्कूल्स. सो ये कॉरपोरेट कल्चर से हम कॉपी नहीं करेंगे. कॉरपोरेट कल्चर के साथ वी कैनॉट इन एनी वे बी पार्टनर्स इन दैट लेवल. कॉरपोरेट कल्चर, कॉरपोरेट स्कूल्स, उनका के साथ हम मुकाबला नहीं करना चाहते. हमारी बोलते हैं ना, आवर आइडेंटिटी इज डिफरेंट, हमारी रास्ता अलग है, हमारी सोच अलग है. दैट इज यू माइट सी मी टॉकिंग इंग्लिश सर, माय होल एजुकेशन इज इन गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट कॉलेज, RIE मैसूर. सो पूरा मेरा एजुकेशन भी इज फ्रॉम गवर्नमेंट सेटअप ओनली. सो वी हैव कम फ्रॉम दैट ब्रीड. सो इंग्लिश मीडियम हो, तेलुगु मीडियम हो, उर्दू मीडियम हो, इट इज the government sector we are looking at. Yes, aapne abhi bataya unnati ke disha mein kya changes laaye hai. Yes, we will coordinate with SERT and see important feature kaun si hai jo hum la sakte. As madam said, hamari plans bane hai keeping these students who are from all over the country, Jammu Kashmir se leke Kerala tak hai bacche. So we can't have one tailor made plan for them. So shayad kuch problems hai. बट इफ़ दे आर मिसिंग आउट समथिंग, आपके लिए, आपके बच्चे के लिए कुछ मिसिंग आउट है उसमें, तो ज़रूर इंडिकेट करिए, वो लोग ऐड कर लेंगे. दिस इज़ वन सर. अबाउट फाउंडेशन, यस वी नीड अ चेंज.
And then you said no equality, but there is a better word in NEP. Please go through it. It is called as equity and inclusion. Equity is one step above equality. Equity is there repeatedly in NEP 2020. Inclusion is there in NEP 2020. All that is there, not there. Hum zameen pe kya karne wale hai, that is more important. So if the policy, there are some things which are flawed in our practice, let us take all of the good things and continue. Foundational course, yes, we are looking for a nai suba, nai change, where we will find that a teacher who gets ready to teach primary level, LKG, UKG level also is given the same status and salary and the same type of degree. Not a certificate, not like that, but a 4-year ITEP, 4-year B.Ed for foundational stage. Wo din jab ye hakikat banegi, tab hamara pura ye jo aap keh rahe hai na, all these stages, every stage will have a proper teacher. And then people like us will not leave school education and join university system. If there also I am treated equally, or I don't feel that I need to leave the school system, yes, we will all be there in the stage we have. I'll just relate, I don't know how many of you are from Guntur. We had a teacher called Naomi teacher in Stall Girls School. Whoever is from Guntur will know it. That teacher, I met her because somebody told me she finished 38 or 39 years of service in Stall Girls School, teaching first class from day one to day end. Only first class. She didn't move from there. She said, this is the stage. They don't know how to talk. I teach them how to talk, and you can do what you want with them afterwards. So that day we need more Naomi teachers. As you said, where foundation, naito, we saw the recent report where so many percentage of Telangana students do not know. They don't have foundational stage, functional literacy. So that stage we have to change, sir. Yavaro vachi, ekkadincho vachi, they say, no, cheyaru. It's for me and you to partner and see that all these situations we can change. Aapko bolna. Ekdam brief, ma'am, because lunch bhi hai aur... Assalamu alaikum. Mera naam Firdaus Begum. Main MBPS Nehru Nagar, Srilingampalli Mandal. मेरे पास भी अब थोड़े साल से मेरे पास DLED स्टूडेंट नहीं आ रहे, क्योंकि शायद आपको भी इसकी वजह मालूम होगी. शायद मेरे को इसलिए मैं जो हमारे पास क्या होता, अलग से प्लान रहता. मैं हम वो फॉलो करोगे तो नहीं, हमारे यहाँ पर यूनिवर्सिटी में ऐसा ही बताया जा रहा. तो हमारे को क्या प्रॉब्लम हो रहा, क्योंकि हमारे को साथ साथ वो भी कंटिन्यू करना है. हमारे को जब हमारा जब पीरियड उनको दे रहे, तो वो ज़रूरी है उन्होंने मुकम्मल करे उसको, क्योंकि अब हमारे को अब प्रेजेंट में FLN जो है 40 मिनट्स हमको मॉर्निंग पीरियड लेना है, फिर वर्क बुक्स है हमारे लिए. अब उनको पूरा हम टाइम दे देंगे तो ये कंप्लीट कब होगा? तो हमारा भी साथ ज़रूरी है, क्योंकि उन लोग यहाँ तेलंगाना में आके जो टीचिंग कर रहे, उन्हें मालूम है कि दूसरे स्टेट्स के है, लेकिन ज़रूरी है यहाँ के बच्चों में जो फॉलो हो रहा, यहाँ भी अप्लाई करना ज़रूरी है. उनको स्टेट को जाके, उनके स्टेट को जाके संभालना, ये तो पहले हमारा तेलंगाना जो फर्स्ट है, प्रेफरेंस फर्स्ट हमारे स्टेट को दी जाए. अब वो मैडम तो पूरा ही हमारे हैदराबाद को डाउन कर दिए. ये रॉन्ग है, क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स अदर स्टेट्स नहीं मैडम, अदर डिस्ट्रिक्ट में है. कितने डाइट कॉलेजेस है, मैं भी विकाराबाद से पढ़ चुकी हूँ, विकाराबाद डाइट कॉलेजेस से. मेरे प्रोफेसर तकी हैदर काशा ने, जो अभी दुनिया में नहीं रहे, बहुत उनको इतनी दिलचस्पी थी, बहुत आप भी सुने होंगे उनका नेम, वो भी आए थे CRTU में काम कर चुके हैं. मगर ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जब तेलंगाना में चल रहा जो प्लान चल रहा, उसके तहत आप भी सपोर्ट करना ज़रूरी है हमारे लिए. हम भी उनका साथ देंगे, और आप इससे पहले भी बच्चे जो आए थे आपके स्टूडेंट्स, मैं बुराई भी नहीं कर रही, लेकिन हम भी तो दौर से गुजर चुके हैं. हम भी तो TLM लेकर गए, हम भी तो प्लान करे, हर चीज़ से उधर दौर से गुजरे हुए हैं. आपको ही पता होगा, मैं भी यूनिवर्सिटी से BEd कर चुकी हूँ. मेरा स्टडी सेंटर मलकपेट है.
करी हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं, लेकिन यहाँ के भी बढ़ावा, यहाँ अदर स्टेट के बच्चे ही नहीं, हमारे स्टेट के भी, यहाँ के भी अच्छे बच्चे क्यों नहीं है, अदर्स में है, मगर मेरे को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा। ठीक है मैडम, अगर कोई मेरी बात से कोई बुराई है, अगर गिल्टी फील कर रहा है तो माफ़ी चाहती हूँ मैं। सबको सलाम, अ वेरी गुड आफ्टरनून। देखिए हमारे दिल में जो जो बातें थीं, हमने दो ही चार लोगों से वो सारी बातें आ गईं, तो ये डिफरेंसेस है और रहेगा, जाहिर सी बात है। अगर आप हमारी जो है शिकायत पे उतरेंगे तो आपके पास कोई भी कमी नहीं है, अगर आप हमारी तारीफ पे उतरेंगे तो भी कमी नहीं, क्योंकि दोनों मिसालें हम लोगों के साथ जो है सामने हैं। नहीं नहीं, प्लीज़ लिसन, प्लीज़ लिसन, हम लोग यहाँ पे आर्गुमेंट के लिए नहीं बैठे हैं, हम लोग कंस्ट्रक्टिव आर्गुमेंट के लिए बैठे हैं। मेरे अंदर जो है 100,000 खामियाँ हैं, तो आपके अंदर भी शायद 2-4 खामियाँ होंगी। सबसे पहले तो ये कि हम आप जो है तमाम का जो है शुक्रिया अदा करते हैं कि आप आए, और जो है मैडम ने ये कहा कि आज से हमारा रिश्ता पक्का, ये आप अपने जहन में रखिए, ठीक है ना। दूसरी चीज़ ये है कि इस हकीकत को भी अपने अपने जो है जहनों में रखिए कि हमारा हिंदुस्तान जो है बहुत ही जो है डाइवर्सिफाइड मुल्क है, और ये उर्दू यूनिवर्सिटी एक नेशनल जो है यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मकामों से स्टूडेंट आते हैं। चूँकि नेशनल लेवल का कॉम्पिटिटिव टेस्ट होता है, तो जो है बाई डिफ़ॉल्ट कह लीजिए या जो कुछ भी कह लीजिए, नॉर्थ इंडिया और स्पेशली जो है बिहार स्टेट के स्टूडेंट बहुत ज़्यादा आते हैं। अब जाहिर सी बात है कि जो है मैडम ने और सर ने जो है कल्चर की बातें कहीं, लैंग्वेज की बातें कहीं, तो जाहिर सी बात है कि उसमें तो डिफरेंसेस है और रहेगा भी, और ये यूनिवर्सल है, ये तो यूनिवर्सल है, ये सब सारी चीज़ों को, उनका जो है बैकग्राउंड, सब सारी चीज़ें हैं। दूसरी चीज़ यह है कि इन तमाम डिफरेंसेस के साथ साथ हम सबको ये भी जहन में रखना है कि दे आर द ट्रेनीज, वो ट्रेंड नहीं है हमारे तरह, वो सीखने के लिए आए हैं, है ना। ये चीज़ हमें अपने जो जहन में रखना है, और ये भी जहन में रखना है कि वो हमारे ही बच्चे हैं और हमें उनको सिखाना है। ये अप्रोच अगर हमारे अंदर आ जाएगा तो आई थिंक कि ये सब सारी चीज़ें जो है दूर हो जाएंगी। मैडम जो है सबसे पहले जो है अंजुम मैडम ने जो है बातें की, मैडम जो चूँकि आपने जो है खुद ही कहा कि मैं अभी जो है न्यू आई हूँ सबदरिया में, सबदरिया गर्ल्स जो है हाई स्कूल से हम लोगों का रिश्ता 2004-05 से है, कर्नल साहब के साथ हम जो है, मैं ख़ास करके मैं अपनी बात में बताऊँगा, उसी स्कूल में बैठ करके हम शीला मैडम कर्नल साहब ने जो है लंच लिया है, खाना खाए हैं, और हमारे जो बच्चे जाते थे नए, इसमें मैडम कोई दो राय नहीं है कि आपका स्कूल एक रोल मॉडल स्कूल है मेरी नज़र में, हैदराबाद में उर्दू मीडियम स्कूल में, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट, मैं बार बार कहता हूँ, क्योंकि आपका जो है मैनेजमेंट थोड़ा सा अलग है, दूसरे स्कूल जो है प्योरली जो है गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, तो वहाँ का सब चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि हमारे तमाम जो जिम्मेदारान हैं उनको ये भी जो मालूम है कि उनके स्कूलों की हालात क्या हैं, यहाँ पर जो बताने की कोई भी जो ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। हम जो है सभी लोग जो है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे टीचर्स का हो, चाहे क्या क्या हो, सब सारी चीज़ें जानते हैं यहाँ पे, चूँकि जो है शिकायत का नहीं है। तो हम लोग क्या करते थे, हम लोग आपस में मिलजुल करके बैठ करके बच्चों में जो खामियाँ होती हैं उसको इस्लाह के दो तरीके होते हैं। दूसरी चीज़ ये कि हमारे जहन में ये भी रहे कि वो एज ए टीचर गए हैं वहाँ, तो बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि हमारे स्कूल के जिम्मेदारान जो, चाहे असातिज़ा हों चाहे प्रिंसिपल हों, तमाम स्टूडेंट के सामने उन टीचर की खामियों को जो है बताने लगते हैं, जो कि ये जो है मुनासिब नहीं है। आप तमाम स्टूडेंट्स को आप अलग से अपने पास बुलाइए, जनरल कुछ इंस्ट्रक्शंस दीजिए उनको, जनरल जिसमें सब रहें, और फिर अगर कुछ स्पेसिफिक हो, किसी ख़ास जो है ट्रेनीज़ के अंदर कोई ख़ास चीज़ की वो है, तो आप अपने तौर पे कोशिश कर लीजिए, और अगर नहीं हो पा रहा है आप उसको वॉच पे रखिए, तो फिर हमारे जिम्मेदारान हैं, हम लोग हैं, जो भी जो है राबता का सिलसिला है वो चीज़ रखिए। लेकिन
अपने जो है एटीट्यूड को, अपने अप्रोचेस को जो है पॉजिटिव हम लोग रखते हुए हम दोनों एक साथ मिलजुल करके काम करें। बच्चों में खामियां हैं, हमारे बच्चों में खामियां हैं, इसमें क्या चीज़ है, लेकिन हम अपने बच्चों को अपने साथ रखते हैं, सिखाते हैं, डांटते हैं, प्यार करते हैं, सब कुछ करते हैं। तो यहाँ पर हम दोनों दो वालदैन, दो सरप्रस्त हैं उनके लिए, एक हम लोग यहाँ पर यूनिवर्सिटी में बैठे हैं और आप वहाँ पर स्कूल में बैठे हैं। तो दो तरह से अगर सरपरस्ती उनको मिल गई तो हमें तो नहीं लगता कि उनके अंदर हम इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकेंगे। इन्हीं चंद जो बातों के साथ थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया। फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स के लिए मुझसे कहा गया था, अब जाहिर है कि भूख लग गई है सबको, तो शुक्रिया भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन फिर भी मैं बहुत तेज़ी के साथ शुक्रिया अदा कर देता हूँ। प्रोफेसर सुरेश बाबू सर थे जिन्होंने यहाँ कीनोट एड्रेस दिया था, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। सिद्दीकी मोहम्मद महमूद साहब OSD2 ने इंटर्नशिप पर बात की थी, उनका हम शुक्रिया अदा करते हैं। प्रोफेसर वनजा मैडम, प्रोफेसर शाहीन शेख मैडम, प्रोफेसर मोहम्मद मुशाहिद साहब और डॉक्टर नजमा मैडम, डॉक्टर नौशाद हुसैन सर एंड डॉक्टर रफ़ी मोहम्मद सर, आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम प्रिंसिपल्स का खसूसी शुक्रिया, क्योंकि अभी अच्छा अच्छा ठीक ठीक ओके ओके तमाम प्रिंसिपल का खसूसी शुक्रिया, क्योंकि एक एक ख़ास खबर भी आपको दे दें, उसका जिक्र वनजा मैडम ने कर दिया था। ये जो स्कूल हैं ये हमारे लिए बहुत ही कारामद हैं, और इसकी मिसाल ये है कि इसी स्कूल से ट्रेनिंग हासिल करने के बाद जब ये बीएड करके जाते हैं तो फिर जाहिर है कि नौकरियाँ इनकी लगती हैं। अभी रिसेंटली बिहार में 200 से ज़ायद स्टूडेंट की नौकरियां लगी हैं, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है डिपार्टमेंट की और स्कूल की जहां पर ये लोग ट्रेनिंग 300 तो ये बहुत बड़ी तादाद जो है गवर्नमेंट स्कूल में स्टूडेंट को नौकरियां मिली हैं। तो आप सभी मुबारकबाद के लायक हैं, तमाम प्रिंसिपल्स आपका बहुत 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 शुक्रिया, तमाम स्टूडेंट का शुक्रिया। काफ़ी देर तक सभी लोग बैठे हुए हैं, भूखे हैं, सुन रहे हैं और उसके बाद बातचीत भी कर रहे हैं। तो अब मैं इसी के साथ, जिनका नाम छूट गया होगा, यहाँ IMC के लोग बैठे हैं, इंजीनियरिंग सेक्शन के, आप वीडियोग्राफी कर रहे हैं, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अब सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन होगा, मैडम आप कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत दिली मसर्रत हो रही है कि आज के इस एक रोज़ा रियासती कॉन्फ्रेंस के आखिरी सेशन जो तकसीम असनाद तक पहुंच गया है। सबसे पहले मैं शोभा तालीम और तरबियत के जानिब से हमारे आज के मेहमान तमाम प्रिंसिपल्स का फर्दन फर्दन शुक्रिया अदा करती हूं। अब बिला ताखीर प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मैं तकसीम असनाद के लिए हमारी हरदिल अज़ीज़ डीन साहिबा प्रोफेसर वनजा मैम का मधु करती हूँ और मैम हमारी HOD मैम का और मुशाहिद सर का, फिरदौस बेगम हेड मिस्ट्रेस, नेहरू नगर हैदराबाद, डॉक्टर बी रामकृष्णा GGHS मजीदिया, मोहम्मद मुस्तफ़ा GMS GBHS फर्स्ट लैंसर आसिफ नगर, राना अंजुम सफदरिया गर्ल्स हाई स्कूल, राना अंजुम, जी राना अंजुम सफदरिया गर्ल्स हाई स्कूल, अच्छा, कैसर सुल्ताना हकीम शाह नगर, एम सरफराज अली बेग मुगलपुरा, मोहम्मद मुस्तफ़ा फर्स्ट लैंसर आसिफ नगर, आप दो मीर मोहम्मद ये SA उर्दू,
मोहम्मद जमाल, आजमपुरा, अंबरपेट। मोहम्मद जमाल, आजमपुरा, अंबरपेट। मोहम्मद खुतबुद्दीन, दरगाह। सैयद हबीब, GHS मुअज्जम शाही। डॉक्टर कफील अहमद, मानू मॉडल हाई स्कूल। सबीहा बेगम, मुफीदुन्निसा। रफतुन्निसा शमा, मुफीदुन्निसा। आसिया तहसीन, मानू मॉडल स्कूल। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।